So welcome you all to orientation session for prelims revision program. I would request you all to keep some patience. We will be discussing each and everything. We are aware about what are your queries, ki kis tarike se hum prelims ko approach karne wale hain, what will be the timing of the classes, how you are going to sync the your mains preparation with the prelims preparation, jo aapka already resources aapne padhe hain prelims examination ke liye, usko kaise utilize karenge is prelims revision program mein. All your doubts we are going to address in next one and a half hour, hai na? Let me first welcome you officially to the comprehensive prelims program here at Sarthi IAS, which is called the prelims revision program. This is going to be the one-stop solution for prelims. This is our promise to you. There are three things that we have always promised: credible faculty, affordable courses, and quality content. And all three of them are going to be delivered to you in this prelims revision program. इस सेशन में आज वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग अबाउट दिस प्रोग्राम इन डिटेल. आपने पुराने जो सोर्सेज पढ़े हैं उनका क्या करना है, व्हाट इज द प्लान दैट यू हैव टू फॉलो, एंड लेट्स गेट स्टार्टेड. ऑलराइट, सो प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम, दिस इज द बैच वन व्हिच वी आर स्टार्टिंग. टुडे इज द ओरिएंटेशन सेशन. योर फर्स्ट लेक्चर ऑफ प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम विल बी ऑन नेक्स्ट मंडे 25th ऑफ नवंबर. वी आर स्टार्टिंग विद द पॉलिटी. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें प्रीलिम्स की एक ब्रॉडर स्ट्रेटेजी की, आई बिलीव कि आप में से काफी लोग ऐसे होंगे जो प्रीलिम्स 2024 देके आए हैं, है ना. कुछ लोग ऐसे होंगे जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन 2025 फर्स्ट टाइम प्रीलिम्स अटेम्प्ट करने वाले हैं. तो कीपिंग ईच एंड एवरी वेरिएबल इन माइंड, वी हैव फ्यू थिंग्स टू डिस्कस रिगार्डिंग प्रीलिम्स स्ट्रेटेजी दैट वी विल टेक वन बाय वन. सो फर्स्ट वी कैन स्टार्ट. राइट सर. सर तो सबसे पहले यहाँ पर जो डिस्कशन है वो होगी विद रिगार्ड्स टू this point, which is knowledge versus elimination. Sir, abhi to prelims mein thoda time hai, right? It is just November, but once January comes, everyone will start saying elimination tricks. YouTube will be full of elimination tricks. But hota kya hai sir, ke we are over reliant on this. When we are over reliant on elimination can maximum get us to a score of 80 to 90 marks. And cutoff yahi pe hai, aur jo log prelims cycle mein atke hain, wo yahi pe score kar rahe hain. Because they are not expanding their knowledge based. वो अपने knowledge base को expand नहीं कर रहे. वो सोच रहे हैं कि tricks use कर लें, हम कुछ elimination tricks सीख जाएं, all हो तो negative कर दें वगैरह वगैरह, उससे हमारे number बढ़ जाएं. Because this is a feel good factor कि मैंने पढ़े बिना marks ले लिए. But fact of the matter is that we cannot score well in UPSC prelims till we expand our knowledge base. Right. तो ये पहली चीज हमें दिमाग में रखनी है. Knowledge is king here. Knowledge matters more than elimination. One thing I would like to add upon here, jo mera observation hai student behavior ka, like I was the first one on the YouTube who was talking about logical guessing. Right. Maine bhi aapka hi course dekha tha. And honestly, I agree to this thing ki jo trend hai UPSC ka wo change hua hai. We need to study according to the evolved pattern of UPSC prelims. From 2013 till 2019 and 20, ye jo logical guessing and elimination tha, it was working very good. बट ओवर द पीरियड मैंने क्या देखा, वंस आई स्टार्टेड पुटिंग अ वीडियो ऑन द लॉजिकल गेसिंग, एवरीवन स्टार्टेड एंड मोस्ट ऑफ द पीपल स्टार्टेड फोकसिंग अपॉन दिस एलिमिनेशन ओनली. ऐसे डिस्टॉर्ट हो जाता है ना पर्सपेक्टिव, देन पीपल थिंक स्टार्टेड थिंकिंग नॉलेज के बिना काम चल जाएगा. एंड आई वुड से विदाउट एनी रिग्रेट दैट यूपीएससी हैज एलिमिनेटेड एलिमिनेशन टेक्निक फ्रॉम 2022 एंड 2023 प्रीलिम्स, है ना. जिस टाइप के क्वेश्चन अब वो पूछ रहे हैं, विदाउट नॉलेज आप एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते. सर मतलब मैं ये कहूंगा कि एलिमिनेशन का रोल है. ओनली रोल दैट आई फील एलिमिनेशन हैज नाउ इज दैट मे बी इट कैन गेट यू 2-3 क्वेश्चंस राइट एंड इट कैन ऑफसेट द सिली मिस्टेक्स वी मेक. हम कुछ सिली मिस्टेक्स करेंगे, हम अज्यूम कर सकते हैं कि 2-3 एलिमिनेशन से ठीक हो जाएंगे, 2-3 सिली मिस्टेक्स होंगी वो हट जाएंगी, तो हमारा स्कोर बराबर हो जाएगा. अल्टीमेटली आवर स्कोर विल बी रिफ्लेक्टेड इन आवर नॉलेज ओनली. एग्री सर. अब यहीं से नॉलेज से डिस्कस करते हैं कि नॉलेज का मीनिंग क्या है. तीन चीजें हैं, एक है स्टैटिक कंटेंट, एक है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और एक है करंट अफेयर्स. मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं कि मान लो समवन गोज एंड गिव्स द प्रीलिम्स और वो कहता है कि मैं करंट अफेयर्स पढ़ूंगा ही नहीं, आई विल नॉट इवन रीड वन वर्ड ऑफ करंट अफेयर्स, इज इट पॉसिबल टू क्लियर प्रीलिम्स विदाउट रीडिंग करंट अफेयर्स? इट इज एब्सोल्युटली पॉसिबल, 100% पॉसिबल है. इट इज 100% पॉसिबल. प्रॉब्लम क्या है, हमारा डिस्टॉर्टेड पर्सपेक्टिव. प्रीलिम्स 2024 में करंट अफेयर्स बेस्ड क्वेश्चंस वर टोटल, आईआर को अगर मैं करंट अफेयर्स में ही काउंट कर लूं, टोटल करंट अफेयर्स क्वेश्चंस वर 14.
दैट मीन्स देर वर 86 क्वेश्चंस दैट हैड नथिंग टू डू, एब्सोल्यूटली नथिंग टू डू विद करंट अफेयर्स. अगर इन 86 क्वेश्चंस में से, इन 86 क्वेश्चंस में से मैं अगर स्टैटिक और पीवाईक्यू को जोड़ लूं, स्टैटिक बुक्स जो हम नॉर्मली पढ़ते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो ये 54 नंबर बनता है. 54 क्वेश्चंस वर डायरेक्टली सॉल्वेबल फ्रॉम स्टैटिक एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस. स्टैटिक एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से अगर 54 क्वेश्चंस सॉल्व हो सकते हैं, आई कैन इजीली स्कोर क्लोज टू 100 मार्क्स बाय जस्ट फोकसिंग ऑन स्टैटिक. मैं अगर बिल्कुल छोड़ के चला जाता करंट अफेयर्स तो मेरा हो जाता. Now let me ask you a different question. Is it possible to clear prelims without reading static books? Static or PYQ पढ़े बिना क्या possible है prelims clear करना? And this data is available. आप मेरी Telegram channel पे जाओगे तो वहाँ एक Excel sheet है of prelims 2024. वहाँ पर ये सारी चीजें available हैं. You can check all the questions. The Excel sheet is already there. Static and PYQ come first always. Right. तो अगर आपने लाइफ में कुछ सोचना है, ये लिखा ऐसे हुआ है बट एक्चुअली दिस इज स्टैटिक इज 1, 2 एंड 3, पीवाईक्यूज आर 4, 5 एंड 6, इसके बाद जगह बच जाए तो देयर इज करंट अफेयर्स, और इसके बाद कोई जगह बचे तो कोई और चीज है. तो स्टैटिक और पीवाईक्यू हमारा सबसे बड़ा फोकस होना चाहिए. करंट अफेयर्स छूट जाए, हम छोड़ेंगे नहीं करंट अफेयर्स को, हम बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, बट ये नहीं छोड़ना है. इवन इन योर नॉर्मल प्रिपरेशन डू नॉट अबैंडन स्टैटिक एंड पीवाईक्यूज फॉर ओवर फोकस ऑन करंट अफेयर्स. सो लुक, यू ऑल ऑफ यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग दैट द यूपीएससी एग्जामिनेशन पैटर्न हैज इवॉल्वड इन पास्ट 5 ईयर, है ना. और अब आपको इवॉल्वड पैटर्न के हिसाब से प्रिपरेशन करना है. ड्यूरिंग माई ओन प्रिपरेशन डे आई रियलाइज दिस थिंग कि ये जो हम पढ़ रहे होते हैं ना करंटली, किसी भी आप प्रीलिम्स एग्जामिनेशन को अप्रोच कर रहे हो, मोस्टली स्टूडेंट 3-4 साल पुराने एग्जामिनेशन के पैटर्न के हिसाब से पढ़ रहे होते हैं. दिस इज द बिगर प्रॉब्लम. एज अ रिपीटर आई कैन से दिस थिंग, दिस हैपन. तो हम क्या सजेस्ट कर रहे हैं आपको, यूपीएससी प्रीलिम्स पैटर्न हैज इवॉल्वड. ये जो करंट अफेयर जितने भी लोगों ने आंसर किया था कि विदाउट करंट अफेयर यू कैन नॉट क्रैक द एग्जामिनेशन, यू आर स्टिल इन द एरा ऑफ 2017 एंड 18, है ना. बट नाउ प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हैज इवॉल्वड. अब आप बिना स्टैटिक, विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, है ना, उसके बिना आप एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते. करंट अफेयर के क्वेश्चन रिड्यूस हो गए हैं, है ना, इवन फ्रॉम द साइंस एंड टेक, इवन फ्रॉम द इंटरनेशनल रिलेशन. इंस्टेड ऑफ आस्किंग करंट अफेयर, यूपीएससी इज आस्किंग स्टैटिक कॉन्सेप्ट, कंटेम्पररी अफेयर, राइट, है ना. तो आप एग्जामिनेशन को इवॉल्व सिचुएशन में समझे और उस हिसाब से प्रिपरेशन करें. नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू, आप सभी के लिए क्वेश्चन है. मैं 4 सब्जेक्ट इस तरफ लिखूंगा, 4 सब्जेक्ट में इस तरफ लिखूंगा, और आप बताओगे आप किसमें टाइम ज्यादा स्पेंड करते हो. इधर मैं लिखता हूं पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी और मॉडर्न हिस्ट्री. इस तरफ मैं लिखता हूं 4 सब्जेक्ट, साइंस एंड टेक, एनवायरमेंट, इंटरनेशनल रिलेशंस, एंशियंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री एंड आर्ट एंड कल्चर. येलो और ग्रीन, वेयर आर यू स्पेंडिंग मोर टाइम, वेयर आर यू स्पेंडिंग मोर टाइम, येलो और ग्रीन. What were the total number of questions asked from these subjects in prelims 2024? Prelims 2024 had 100 questions. ठीक है. What was the total number of questions that came from these subjects? किसी को कोई idea? Total number of questions, 100 में से कितने question इन subjects में से आए हैं? मेरा YouTube देख रहे होते तो पता होता. कुछ लोगों को पता भी है. It was only 52. So these 4 subjects are merely 50% of the exam. They are not 100% of the exam. हम इन पे 100% टाइम लगा रहे हैं. सर जब हम करंट अफेयर्स भी पढ़ते हैं, मोस्ट करंट अफेयर्स कंपाइलेशन स्टार्ट फ्रॉम पॉलिटी, तो वहां पर भी पॉलिटी सबसे ज्यादा पढ़ते हैं और इन सब्जेक्ट्स को इग्नोर करते हैं. राइट. नाउ व्हाट वर द नंबर ऑफ क्वेश्चंस दैट केम फ्रॉम दीस सब्जेक्ट्स? 41. मतलब ज्यादा गैप नहीं है, सिर्फ 9 क्वेश्चन का गैप है. They are almost equal, so almost equal amount of preparation is required. यहाँ पर हम perfection के लिए जाते हैं. जब हम यहाँ perfection के लिए जाते हैं, तो हम 52 में से 40 के आसपास score करते हैं. वही marks हमारे 80 के आसपास अटक जाते हैं. इन पर हम focus ही नहीं करते. Right. And one important thing I would like to add upon here, जो I'm sure all of the students must have faced this situation. When you try to bring perfection to these 4 subjects, है ना, तो you end up spending too much time in it, and along with that, जो questions है तब भी उतने ही होते हैं.
जैसे फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन आया था कि पॉलिटी के क्वेश्चन की बात करते हैं, इन प्रेसिडेंट इलेक्शन स्टेट लेवल के एमएलए का वोटिंग पैटर्न क्या है, है ना, कितना ही हम रिवाइज कर लें, इट इज डिफिकल्ट टू टू स्टेट्स वर कंपेयर्ड जिसका आप यू कैन नॉट पॉसिबली नो दैट, राइट। तो आप यहां पे परफेक्शन के लिए जाते हो और यहां पे फिर भी जो मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन होते हैं वो फिर भी सही नहीं होते, है ना। इंस्टेड ऑफ दैट अगर आपने इस पे टाइम लगाया, मैं कहता हूं कि आप यहां के डिफिकल्ट क्वेश्चन गलत कराओ, है ना, बट जो आसान क्वेश्चन यहां से आ रहे हैं अगर आपने डिसेंट टाइम यहां पे स्पेंड किया, तो यहां के डिफिकल्ट क्वेश्चन अगर गलत हो रहे हैं तब भी आप एग्जाम क्रैक कर जाओगे, है ना। तो दीज फोर सब्जेक्ट इज बिल्डिंग अ क्वेश्चन फॉर यू, है ना, कि अगर यहाँ कोई, हाँ, यहाँ कोई सिली मिस्टेक अगर होता है तो यहाँ के इजी क्वेश्चन कैन एक्ट एज अ सेवियर फॉर यू इन द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन। सर यहाँ पर मैं एक फिगर कट ऑफ की भी बात करना चाहूंगा। कट ऑफ इज एक्चुअली नॉट समथिंग दैट यूपीएससी डिसाइड्स, कट ऑफ इज जस्ट द मार्क्स ऑफ द लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट। जो भी लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट है उसके जितने नंबर आए वो कट ऑफ है। जो लास्ट बंदा मीन्स दे रहा है उसने अगर 80 मार्क्स स्कोर किए तो 80 कट ऑफ है। सो टू क्लियर द कट ऑफ वी हैव टू बी बेटर देन द लास्ट पर्सन, दैट मीन्स वी ओनली हैव टू बी बेटर देन अदर्स। कोई फिगर नहीं है जो हमें पार करनी है, हमें दूसरों से बेटर होना है। नाउ इन दी यू नो अटेम्प्ट टू बी बेटर देन अदर्स, रीड थिंग्स दैट अदर्स आर इग्नोरिंग, एवरीवन इज इग्नोरिंग दिस। साइंस एंड टेक में लोग 10 में से 10 क्वेश्चन आए थे, 2 लेके आ रहे हैं, 3 लेके आ रहे हैं, 8 आर पॉसिबल। एनवायरमेंट में 18 क्वेश्चन आए थे, 17 to 18, एटलीस्ट 10 वर सॉल्वेबल। सर जब मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था प्रीलिम्स में 2021 में, आई स्कोर्ड 115 मार्क्स व्हेन द कट ऑफ वाज 87, वही 80 के थोड़ा सा ऊपर, 28 मार्क्स अबव द कट ऑफ। एनवायरमेंट साइंस एंड टेक मिला के 25 क्वेश्चन आए थे एंड आई गॉट 19 करेक्ट। अब अगर मेरे पास वहां इतनी बड़ी लीड है, डिस्पाइट डूइंग सिली मिस्टेक्स, मेरा फॉरेस्ट का भी कट ऑफ क्लियर था, राइट, बिकॉज यू हैव दीज थिंग्स दैट अदर्स आर नॉट रीडिंग। सो यू नीड टू फोकस हेयर, नॉट नियरली हेयर। दोनों को वैल्यू देनी है, इक्वल वैल्यू देनी है, राइट। Even I remember when you were choosing your subjects to teach for the very first time, I asked you why you were choosing science and tech and environment, है ना? Right. You said the same thing, कि सर बाकी जगह तो स्टूडेंट कर ही लेता है, है ना? Right. These are the areas जो ignored है। अगर somewhere हमने 8 to 10 question का advantage इन दोनों section में बना दिया, तो easily prelims examination you will be able to crack, है ना? And मैं एक चीज सभी से पूछूंगा, please tell me this thing honestly. I believe few of you must be thinking कि नहीं सर हम पढ़ते तो आए हैं, है ना, लगता है कि सर हम पढ़ते तो हैं, ऊपर ऊपर से थोड़ी तैयारी तो करते हैं। अपने आप से एक क्वेश्चन करिए और चैट बॉक्स में आंसर कीजिए कि जितना कॉन्फिडेंट इन चार सेक्शन में आप फील करते हो कि आपने पॉलिटी करा, लक्ष्मीकांत को आपने अच्छे से याद करा, डू यू फील द सेम अमाउंट ऑफ कॉन्फिडेंस यू आर हैविंग इन दिस फोर सब्जेक्ट? हम बिल्कुल ऊपर ऊपर से करते हैं बस, ठीक है, कहीं पे कुछ नोट्स देख लिए, एक बार देख लिया, अच्छे से याद नहीं करते। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि वी गिव इक्वल इंपॉर्टेंस इन टर्म्स ऑफ रिविजन एज वेल, है ना? ऐसे नहीं कि खाली एक बार पढ़ना है, हमें रिवाइज भी करना है, ठीक है? एंड सर दिस इज इक्वली कंसेप्चुअल। अगर मैं अभी किसी से पूछूं प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होता है, जैसे अभी हम बात कर रहे थे, तो बहुत लोगों ने लक्ष्मीकांत ने पढ़ा होगा, मे बी उन्हें एग्जैक्टली याद ना हो, बट दे विल फील कॉन्फिडेंट कि मैंने पढ़ा हुआ है, आई नो वेयर इट इज रिटन। मैं सेम चीज पूछूं यहां पर कि ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन में फर्क बता दो, इट इज इक्वली कंसेप्चुअल। एक्चुअली मोर साइंस इज मोर कंसेप्चुअल, क्वेश्चन भी इस चीज पे इक्वली आए हैं, बट यहां पर शायद उतना कॉन्फिडेंस ना हो। अगर मैं थ्री पेरेंट बेबी पूछूं तो शायद उतना कॉन्फिडेंस ना हो, बट इट इज इजियर टू अंडरस्टैंड देन प्रेसिडेंट का इलेक्शन, बस यहां पर हमने एफर्ट नहीं लगाया, राइट। सो इफ वी पुट एफर्ट हियर वी गेन दैट कंपेटिटिव एडवांटेज, दिस इज द सेकंड थिंग यू नीड टू रिमेंबर। यहां पर भी उतनी ही मेहनत करनी है, राइट। नेक्स्ट, नाउ ऑल सब्जेक्ट्स आर इक्वल में एक और चीज आती है सीसैट, इसको प्लीज भूल मत जाना। If you get questions wrong in CSAT, अगर आपने CSAT क्लियर नहीं करा, सारी मेहनत बेकार है, सारी मेहनत बेकार है, राइट। और बहुत लोगों के लिए अब ट्रबल बन गया है, सर आई एम अ डॉक्टर, मेरी मैथ्स अच्छी नहीं है, राइट, इट्स अ फैक्ट, दैट्स व्हाई आई डिडंट चूज इंजीनियरिंग। मेरे खुद CSAT में 85-88 मार्क्स आते थे, आई डोंट से कि मैंने CSAT बहुत अच्छे से क्लियर किया, जस्ट अबव क्लियर किया, और मुझे हर बार डर लगता था, क्योंकि मुझे डर लगता था तो मैं प्रिपेयर कर लेता था, एंड आई यूज्ड टू बी अबव द कट ऑफ। मैं बस ये कह रहा हूँ कि CSAT से डरो। And it just one fact I want to share with you. अभी मेरे को क्लिक किया कि not just you are a doctor, CSAT का paper difficult भी हुआ है, right? है ना? In my first attempt, I scored somewhere 182 marks in CSAT paper, है ना? Right. And in the last of my prelims examination, my CSAT score was 86 only, right? है ना? तो वो खाली ऐसे नहीं कि मेरे इसके लिए रोड हो गए, paper भी subsequently difficult हुआ है, तो CSAT need to be equally emphasized. One thing again I would like to add upon here.
इन प्रीलिम्स 2023 है ना, प्लीज टेल मी कितने लोगों ने प्रीलिम्स 2023 दिया था। प्रीलिम्स 2023 वाज वन ऑफ द पेपर वेयर सीसैट वाज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, इजंट इट, है ना। काफी लोगों का एक्सपीरियंस होगा ऐसा कि प्रीलिम्स 2023 सीसैट वाज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, है ना। एंड इवन आफ्टर दैट अटेम्प्ट, है ना, आई सेड दिस थिंग ऑन द यूट्यूब एज वेल दैट सब्सिक्वेंटली हो तो कुछ भी सकता है, यूपीएससी इज अनप्रेडिक्टेबल, बट इट इज वेरी लेस चांस दैट यूपीएससी विल एवर गिव दिस मच डिफिकल्ट पेपर इन सीसैट, है ना। एंड इफ यू सी 2024 पेपर तो वो समवेयर 2022 एंड 2021 के लाइन पे था, है ना। तो हमें सीसैट को कैट के लेवल पे प्रिपेयर नहीं करना है, दैट इज नॉट एट ऑल द रिक्वायरमेंट। इफ somebody इज क्रिएटिंग दिस फियर इन द मार्केट, यू नीड टू बी वेरी कॉशियस अबाउट दिस, है ना, कि कैट लेवल का प्रिपेयर नहीं करना है। बट अगेन पेपर हैज बिकम डिफिकल्ट इफ यू विल कंपेयर विद 2016 एंड 2017, तो यू नीड टू वर्क ओवर इट, है ना। इक्वल अटेंशन हमें देना है सीसैट को, ठीक है, डन। नेक्स्ट, सर नेक्स्ट पॉइंट इज दैट देयर आर नो शॉर्टकट्स। सर अभी अगेन जब जनवरी आएगा आप देखोगे टेलीग्राम, जो मैं कहता हूं इज द स्कर्ज ऑफ यूपीएससी, इट इज द वर्स्ट थिंग एनीबॉडी कैन डू फॉर यूपीएससी इज गो टू टेलीग्राम ग्रुप्स एंड ट्राई टू प्रिपेयर फ्रॉम देयर। अपडेट्स के लिए ठीक है, बट अदरवाइज इट्स द वर्स्ट थिंग फॉर यूपीएससी। वहां पर भर जाएंगे शॉर्ट नोट्स, हैंड रिटन नोट्स, है ना, ये ले लो ये शॉर्ट, ये निमोनिक्स याद कर लो वगैरह। सर एक सीधी सी बात बताता हूँ, एंड मोस्ट पीपल डोंट नो दिस, मतलब एक क्वेश्चन आया था सर प्रीलिम्स में, सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन, ये आया था 2019 में, 2023 में आया कार्बन मार्केट, दे आर एग्जैक्टली द सेम क्वेश्चन अगर आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ रखा हो तो। इन क्वेश्चंस में कोई फर्क नहीं है, दे आर द सेम क्वेश्चन आस्क्ड अगेन इफ आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ रखा हो तो। बट अगर आप शॉर्टकट लो कि रट लेते हैं, ऊपर ऊपर से देख लेते हैं ग्राफ कौन बनाएगा, मेहनत कौन करेगा, देन वी मिस आउट ऑन दीज थिंग्स। बिल्कुल, सो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन यूपीएससी इज आस्किंग एंड उसके लिए शॉर्टकट नहीं चलेंगे, यू हैव टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, है ना। देखिए मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो लास्ट ईयर अटेम्प्ट्स में अपीयर हुए होंगे, हमेशा स्टूडेंट कंप्लेन करते हैं क्वेश्चन कहां से पूछ रहा है यूपीएससी, है ना। एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस एग्जामिनेशन दैट डिस्पाइट टीचिंग सो मच, यूपीएससी माइट आस्क क्वेश्चन व्हिच आर नॉट कवर्ड इन योर कंटेंट, है ना। लाइक हम प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम करवा रहे हैं एंड वी बोथ आर स्टैंडिंग हियर एंड वी आर सेइंग कि हम जो मटेरियल आपको देंगे, वी आर नॉट एक्सपेक्टिंग कि डायरेक्टली मोर देन 50 क्वेश्चंस विल बी देयर इन द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, द वर्ड इज डायरेक्टली। बट अगेन अगर आपके कॉन्सेप्ट बिल्ट अप है तो मेनी क्वेश्चन विल बी बिल्ट अप ऑन द सेम कॉन्सेप्ट जो इनडायरेक्टली एग्जाम में आप सॉल्व कर पाओगे। तो अगर आप शॉर्टकट यूज करते हो तो जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्ट अप नहीं होंगे और आप वो इनडायरेक्ट क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाएंगे, है ना। राइट सर, कल की राइट स्मार्ट क्लास में मैं ये करके दिखा रहा था दैट दीज आर द सेम क्वेश्चंस। अब हो सकता है कंटेंट में ये चीज ना लिख के दे कोई, बट अगर आपने डिमांड सप्लाई कर्व को शिफ्ट करना सीखा है तो आप दोनों क्वेश्चन कर सकते हो। दैट कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग इज इंपॉर्टेंट, शॉर्टकट पे नहीं जाना, रटना नहीं है, रोट लर्निंग नहीं करनी, समझ के पढ़ना है, दैट इज द अंडरस्टैंडिंग। एंड लास्ट पॉइंट, नो रैंडम प्रिपरेशन, ये स्पेशली उन लोगों के लिए एप्लीकेबल है जो लास्ट ईयर अपना अटेम्प्ट दे चुके हैं। देखो सर, अगर कोई भी एमसीक्यू हो दुनिया का, रिगार्डलेस ऑफ विच एमसीक्यू इट इज, इट कैन ओनली बी रॉन्ग बिकॉज ऑफ फोर रीजंस। फर्स्ट रीजन इज के जो मैं बुक पढ़ रहा था उस सोर्स में था ही नहीं, दूसरा था कि मेरे सोर्स में तो था बट मैंने रीड अच्छे से नहीं किया, तीसरा हो सकता है सोर्स में था मैंने रीड अच्छे से नहीं किया मुझे वहां पर रिकॉल नहीं हुआ, चौथा है मेरे सोर्स में भी था मैंने रीड भी किया था मुझे याद भी आ गया मेरे से वहां पर एप्लीकेशन नहीं हुई, सिली मिस्टेक हो गई, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब इट इज इंपॉर्टेंट फॉर मी टू डायग्नोज कि मेरी गलतियां कहां हो रही हैं। सो आई नीड टू ओपन प्रीलिम्स 2024 का पेपर एंड सी के किस सब्जेक्ट में क्यों मिस्टेक हुई है। अगर ये मिस्टेक है कि सोर्स में मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस थे ही नहीं, मैंने जहां से साइंस एंड टेक पढ़ा वहां पर मोस्ट साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस थे ही नहीं, चेंज द सोर्स। अगर सोर्स में था बट मैंने अच्छे से नहीं पढ़ा देन माई रीडिंग टेक्निक इज फॉल्टी, रीड मोर इन डिटेल। थर्ड, अगर रिकॉल नहीं हो पा रहा है, यू नो देयर इज सम रिकॉल इशू, दैट मींस आई एम अनएबल टू रिवाइज प्रॉपरली। एंड ये तीनों चीजें कर ली हैं, देन व्हाट डज इट मीन, इट सिंपली मींस दैट मेरे को और एमसीक्यूज करने की जरूरत है। नाउ इफ यू गो टू माय टेलीग्राम चैनल आई हैव पुट दिस एक्सेल शीट जहां पर आप ये एनालाइज खुद के लिए कर सकते हो। फॉर एवरी सब्जेक्ट यू नीड टू एनालाइज व्हाट इज द पैटर्न। मे बी आपको लगे कि यार साइंस एंड टेक में ना मेरा सोर्स अच्छा नहीं था, बट ज्योग्राफी में मेरी एप्लीकेशन खराब थी, पॉलिटी में मेरी रिकॉलिंग खराब थी, तो अब मैं क्या करूं। नाउ आई नीड टू फोकस ऑन यार
साइंस एंड टेक में सोर्स करा था, इस बार साइंस एंड टेक का सोर्स चेंज करेंगे, इस बार ज्योग्राफी को रिवाइज बेटर करेंगे, इस बार पॉलिटी में ज्यादा एमसीक्यूज करेंगे। ये नहीं कि हर चीज में ही मेरी सिली मिस्टेक्स होती है, मेरे से लोग मिलने आते हैं, सर मैं पूछता हूँ कि यू नो व्हाट वाज व्हाट वेंट रॉन्ग इन प्रीलिम्स, सिली मिस्टेक्स हो गई, कौन से सब्जेक्ट में हो गई, क्यों हो गई, और फिर आपने क्या किया उसको ठीक करने के लिए। इट इज नॉट पॉसिबल दैट यू आर डूइंग वन थिंग रॉन्ग अक्रॉस सब्जेक्ट्स, राइट, देयर विल बी समथिंग रॉन्ग इन एवरी सब्जेक्ट, वो एनालिसिस इज व्हाट इज रिक्वायर्ड हियर, राइट, एंड दिस इज व्हाट वी नीड टू डू। ऑलराइट, सो बेसिकली कोई रैंडम प्रिपरेशन नहीं करनी है। देखिए मोस्ट ऑफ यू आर रिपीटर्स, आप सभी लोग प्रिपरेशन में पिछले 2 साल से 3 साल से हैं, है ना। ऐसा नहीं हो सकता कि पिछले 2-3 साल में आपने कुछ मेहनत नहीं करी, है ना। देयर मस्ट बी सब्जेक्ट, देयर मस्ट बी एरियाज वेयर यू आर स्ट्रांग, एंड इफ यू आर पुटिंग टाइम ओवर इट, जिन एरियाज पे आप स्ट्रांग हो, आप बहुत ज्यादा टाइम लगा रहे हैं, यू आर वेस्टिंग योर टाइम, है ना। एंड जिन एरियाज में आप वीक हैं, और उसके किस आस्पेक्ट में वीक हैं, है ना, आप कॉन्टेंट में वीक हैं, क्वेश्चन सॉल्व करने में वीक हैं, एप्लीकेशन में वीक हैं, तो उन्हीं एरियाज पे आपको टारगेटेड तरीके से प्रिपरेशन करना है ना। मैंने क्या देखा है ना, एक प्रॉब्लम मैंने आइडेंटिफाई की है पिछले 3-4 सालों में, दैट हाईएस्ट लेवल ऑफ मिसगाइडेंस। अगर मैं यूपीएससी का पूरा इकोसिस्टम देखूं, वन इज मेंस एग्जामिनेशन, अदर इज फाउंडेशन, थर्ड इज प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम, है ना। व्हाट आई हैव रियलाइज्ड इज हाईएस्ट लेवल ऑफ मिसगाइडेंस प्रीलिम्स रिवीजन लेवल पे है ना। एंड आई विल टेल यू द बिगेस्ट रीजन मैंने क्या आइडेंटिफाई किया, बिकॉज फियर बहुत है ना। हम एक या दो बार प्रीलिम्स एग्जामिनेशन देते हैं, हमारा नहीं होता, फिर हम बस यही घूमते रहते हैं कि करना क्या है, ऐसा क्या कर दूं कि प्रीलिम्स हो जाए, है ना, सिली मिस्टेक्स कैसे अवॉइड कर दूं। तो दिस प्रॉब्लम वी वांट टू सॉल्व, है ना, एंड यू नीड टू सॉल्व इट फॉर योरसेल्फ एज वेल, दैट कि कोई रैंडम प्रिपरेशन मत करो, है ना। जो एनालाइजर विच डॉक्टर शिविन हैज अपलोडेड ऑन हिज टेलीग्राम, वहां से आप जाओ, वहां पे देखो कि आप कहां पे एरर कर रहे हो, और उन्हीं टारगेटेड एरिया पे आपका फोकस ज्यादा होना चाहिए। Now, similarly, I can see your chat comments also. If someone is a first attempter, तो obviously you can't do this exercise for prelims 2024. है ना, आपने दिया नहीं है, आप कर नहीं पाओगे. But आप जितने test दोगे, you will start giving, you are going to solve more than 5,000 MCQs with us in this course. जितने भी आप MCQ करोगे, if answer everything like this, आपने पहली बार MCQ दिए polity के, आपको realize हुआ मेरे को recall नहीं होता. Now you know you have a problem in polity revision. राइट, यू नो के ज्योग्राफी में यार एप्लीकेशन में प्रॉब्लम है, आई नीड टू डू मोर एमसीक्यूज ऑफ ज्योग्राफी। तो ड्यूरिंग योर प्रेप आल्सो यू नीड टू कीप दिस इन माइंड, ये नहीं कि एक बार करके रख लिया। एवरी एमसीक्यू दैट वी डू, दिस इज द अप्रोच वी नीड टू फॉलो, ओनली देन वी कैन इंश्योर के ओवरऑल हमारी प्रोग्रेसिव इंप्रूवमेंट होगी। जहां जहां गलतियां हैं वो प्रोग्रेसिव इंप्रूवमेंट हमें होती रहेगी। सो दिस हैज टू बी डन अक्रॉस पेपर्स। ऑलराइट, नेक्स्ट सर लेट अस डिस्कस द डेली शेड्यूल दैट वी हैव प्लान्ड इन दिस कोर्स। तो सर पहले तो इट इज इम्पोर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि लॉजिक क्या था इस डेली शेड्यूल का, मतलब ऐसे ही नहीं कि मन किया कि चलो। यू कैन चेक द लास्ट वीडियो ऑन माय यूट्यूब, दीज 5 principles हैव बीन डिस्कस्ड देयर, वहां से भी लिख सकते हो सर। मतलब ऐसा नहीं था कि शेड्यूल बस बना दिया कि चलो 4:30 बजे क्लास लेने का मन कर रहा है तो 4:30 ले लेते हैं। देयर वॉज अ लॉजिक बिहाइंड इट। दिस प्रोग्राम आई हैव बीन प्लानिंग विद सर दिस प्रोग्राम सिंस जुलाई, ठीक है। इट हैज टेकन अ लॉन्ग टाइम टू ब्रिंग ऑल द एलिमेंट्स टुगेदर टू कम टू अ स्टेज वेयर वी आर कॉन्फिडेंट दैट वी हैव मेड अ प्रोग्राम दैट इज वर्थ इट। बहुत टाइम से इसकी प्लानिंग चल रही है सर। क्या है ये, एक अंडरस्टूड फिनोमेना है दैट आफ्टर वी ईट फूड, आफ्टर ईटिंग देयर इज अ थ्योरी दैट मोर ब्लड विल गो टू आवर डाइजेस्टिव सिस्टम बिकॉज वी हैव ईटन फूड, एंड ब्लड सप्लाई गेट्स रिड्यूस्ड टू द ब्रेन आफ्टर ईटिंग। दैट इज व्हाई, एंड यू कैन कंफर्म दिस इन द चैट, पोस्ट लंच there is always a phenomena of sleepiness. Right. This is not something you can control. And hota hai to aapki galti nahi hai. Because after eating, blood supply gets diverted to digestive system. And once it gets diverted to digestive system, your brain gets less blood and you will feel sleepy after lunch, no matter what you do in life. So okay. ab sabhi log agree kar rahe hain is baat pe. Haan, neend to aati hai lunch ke baad. To ab iske liye kya karein? When you are sleepy, is it better to do passive learning or is it better to do active learning? जब हमारा ब्रेन थोड़ा ऑलरेडी पक चुका है, थोड़े स्लीपी हैं, इट हैज ऑलरेडी बिन उठे हुए 6-7 घंटे हो चुके हैं, 6-7 घंटे की पढ़ाई हो चुकी है। After being sleepy, it is always better to do passive learning. It is always better कि अब मैं sleepy हूं, अब मैं passive learning कर लेता हूं। जब मैं active हूं, जब मेरा brain active है, when I have just woken up, when I am fresh, then I should do active learning.
तो मेरा आपके लिए क्या रिकमेंडेशन है, और मैं ये भी कहूंगा कि आप लिख लो, आई वुड रिकमेंड दैट यू स्लीप एट 12 midnight, इसके ऊपर नीचे एक दो घंटे आप कर लेना. दैट मीन्स यू विल वेक अप एट 8 AM. फ्रॉम 8 AM टिल 2:30, दिस नीड्स टू बी योर मोस्ट प्रोडक्टिव टाइम. Where you will do the self study. इस productive time में, क्योंकि आप active हो, आप खुद की पढ़ाई करो. You study for yourself in this time. 2:30 you will have lunch. अब lunch में एक और भी problem है कि sir Netflix भी देखना है ना, YouTube पे scroll भी करना है, और मेरी videos नहीं देखनी, बाकी भी बहुत सारे channel है, India's Got Latent भी देखना है, ठीक है, तो थोड़ा time waste भी करना है. तो जब lunch करेंगे यहाँ पे, तो थोड़ा time waste करेंगे, थोड़ी time बर्बाद करेंगे. 4:30 के बाद time बर्बाद मत करो. 4:30 you come and watch the lecture, and by night before sleeping revise what has been taught to you in this lecture. To aapka aadha din hi le rahe hain hum, and in this half day we are revising everything with you. Now what is the best time to solve MCQs? MCQ solve karne ka best time kya hai, jab aap productive ho ya jab aap sleepy ho? Logically batao, when you are productive then we should solve MCQ, or when you are sleepy you should solve MCQ? Of course you should solve MCQs when you are productive, right? To productivity, aap maan lo 8 baje uthte ho, to aap 9 baje tak padhai start karoge. After you have studied for 2-3 hours, at 12:30 we are keeping our live MCQ solving session. तो आप प्रोडक्टिविटी के पीक पे हमारे साथ एमसीक्यू करो, और आप जब पैसिव हो लंच के बाद तब आप लेक्चर्स देखो, ताकि आपके पास एक एक्सटर्नल कंट्रोल रहे जो आपको मोटिवेट कर सके. नाउ इट इज लॉजिकल कि यार यहां पर कई लोगों का काम होगा, देयर विल बी वर्किंग प्रोफेशनल्स, देयर कैन नॉट बी अ शेड्यूल इन द वर्ल्ड दैट फिट्स एवरीबॉडी परफेक्टली. उसके लिए हमें रात को 2 बजे क्लास लेनी पड़ेगी, बिकॉज एवरीवन विल बी फ्री देयर, और हो सकता है तब भी किसी की नाइट शिफ्ट हो, राइट? सो इफ यू हैव अनदर शेड्यूल then you fix it accordingly. आपके पास सारी recordings available हैं. We have made this with the demand of majority people, that majority people are going to be working like this. तो majority people जो काम करेंगे उस हिसाब से ये schedule हमने design किया है. So your classes will happen at 4:30 and live MCQ solving will happen at 12:30. That is the idea. All the class timing MMP plus के साथ कैसे sync करेंगे, everything we are going to discuss. We understand aapke kya queries aane wale hain. Again hold on to your queries for next 30 minute, hai na? MMP plus ke sath sync kaise karenge, existing material ko kaise use karenge, hai na? Everything we are going to discuss. Classes will happen daily, hai na, at 4:30 PM, and live MCQ solving session will happen at alternate day, Tuesday, Thursday, Saturday, hai na? Chalo, done, right? So 12:30 pe live MCQ session, 4:30 baje class, right? एंड एमसीक्यू सॉल्विंग सेशन को प्लीज क्लास मत बोलिए, ठीक है ना? क्लास होती है कॉन्टेंट क्लास. एमसीक्यू सॉल्विंग सेशन इज यू आर सॉल्विंग एमसीक्यू. आई एम जस्ट, आई विल बी हेयर इन द लाइव सेशन, है ना, जस्ट टू मोटिवेट यू एंड डिसिप्लिन यू, है ना? दैट इज अ सिंपल रोल. तो उसको हम क्लास नहीं बोलेंगे. क्लास, वन क्लास ओनली वी आर गोइंग टू हैव ऑन द डेली बेसिस एट 4:30 PM, ठीक है? अब सर, अब मैं वीकली शेड्यूल के हिसाब से थोड़ी बात करता हूँ. ये बात हमने लॉन्च वीडियो में भी करी थी, बट आई एम ऑलमोस्ट कॉन्फिडेंट कि किसी ने तब ध्यान से नहीं सुना होगा. तो अब सुन लेते हैं थोड़ा सा. लेट्स से वीकली हम यहाँ पर चल रहे हैं, क्या हमारा आइडिया है, एंड इवन दिस हैज बीन बिल्ट विद साइकोलॉजी. ये ऐसे रैंडमली बिल्ड नहीं किया गया है, ठीक है? लेट्स से दिस इज वीक वन. सर यहाँ पे रोज क्लास हो रही है पॉलिटी की. विल कॉल दिस मंडे, ट्यूजडे. प्लीज लिसन टू दिस थिंग वेरी केयरफुली, है ना? एक ही बार बताएंगे हम, और आपको समझना है. ये कुछ मेटिकुलसली सोच के प्लान किया है, तो लिसन टू दिस थिंग. अब सर ये वीक वन है, मंडे को क्लास हुई, ट्यूसडे क्लास हुई, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे क्लास होती गई, राइट? ऐसे ही नेक्स्ट वीक में भी क्लास होगी, वीक टू. ऐसे ही वीक थ्री में भी क्लास होगी. ऐसे क्लासेस चलती रहेंगी. दिस इज द आइडिया. आई होप दिस शुड बी क्लियर. अब इससे पहले लेट मी डिस्कस वन थिंग विद यू, विच इज कॉल्ड द फॉरगेटिंग कर्व. हाउ डू वी फॉरगेट, है ना? ये जो आपका प्रॉब्लम है कि सर याद करते हैं भूल जाते हैं फिर, है ना, तो उसको थोड़ा साइंटिफिक वे में समझते हैं कि व्हाई यू आर फॉरगेटिंग थिंग्स एंड हाउ, व्हाट यू कैन डू टू मेक श्योर कि कंटेंट कंसोलिडेट हो. अब फॉरगेटिंग कर्व की अगर हम बात करें, तो मान लो मैंने यहां पर कुछ पढ़ा, दिस इज टाइम, दिस इज मेमोरी.
मैंने यहां पर कुछ पढ़ा, आफ्टर रीडिंग आई हैव 90% 99% मेमोरी ऑफ इट. फॉरगेटिंग कर्व सर ऐसे डिप करता है कि पहला डिप आता है यहां पे आफ्टर वन डे, फिर नॉर्मल रहता है, फिर एक डिप आता है अगेन, दिस डिप कम्स एट वन वीक, फिर ऐसे थोड़ा सा नॉर्मल रहता है, फिर एक डिप आता है, दिस डिप कम्स एट वन मंथ, एंड फिर ये 20% रह जाता है. अगर मैं एक चीज पढ़ के ढंग से पढ़ूं, कभी रिवाइज ना करूं, देन देर विल बी डिप्स लाइक दिस. वन डे पे आई विल रिमेंबर अप्रोक्सीमेटली 60%, एक हफ्ते बाद आई विल रिमेंबर अप्रोक्सीमेटली 40%, एंड एक महीने बाद आई विल रिमेंबर 20%. तो मेरी सारी मेमोरी भूल जाएगी. दिस ह्यूज डिप इन मेमोरी हैपेंस. अब सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन है कि ये जो पहला डिप आ रहा है वन डे पे, यहां तो मैं रिविजन करूं, ये तो हम क्लास में कर ही रहे हैं. दिस इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी. आपने क्लास देखी, डोंट वॉच द क्लास एंड स्टॉप, एक बार उसको पढ़ लो. That will act as revision on one day. But one day revision most of the world does. Still their memory stays at 60%. और फिर dip होना शुरू हो जाती है. Most of the world does not revise at one week and one month. The ideal way is to revise at one week. If I revise at one week, my memory gets boosted here. फिर यहाँ से dip होना शुरू होगी. Then I revise again at one month, I get boosted here. फिर यहाँ से dip होना शुरू होगी. And this gap is approximately 50%. मुझे 70% चीजें याद रहेंगी इफ आई एम एबल टू डू दीज थ्री रिविजन सेशंस. अगर मैं बिल्कुल रिविजन नहीं करूंगा, मुझे सिर्फ 20% चीजें याद रहेंगी. दिस इज इंपॉर्टेंट. रिविजन एट वन वीक, रिविजन एट वन मंथ इज इंपॉर्टेंट टू इंश्योर कि मेरी मेमोरी अच्छी रहे. एंड हम में दोनों को बहुत अच्छे से पता है कि आप कितने आलसी हो और आप ये खुद नहीं करोगे. सो वी हैव डन दिस फॉर यू. कैसे? अब हम कह रहे थे कि ये क्लास चल रही है वीक वन में. वीक वन में आपने क्लास ली, साथ में खुद पढ़ते गए. सो यू हैव डन व्हाट? यू हैव डन योर डेली रिवीजन. अब जो लाइव एमसीक्यू सॉल्विंग का टाइमिंग है वो इसके हिसाब से ही बिल्ट है. आपका एलएमएस होगा ट्यूसडे को, अगले वीक आपका ट्यूसडे को लाइव एमसीक्यू सॉल्विंग सेशन होगा. इस दिन आप मंडे और ट्यूसडे को जो भी पढ़ाया गया होगा, एक वीक पहले जो पढ़ाया गया होगा उसके एमसीक्यूज करोगे. So you will be forced to revise after one week. आपकी अपने आप ही एक वीक बाद रिविजन हो जाएगी. जो सुबह का टाइम है, जो हमारा प्रोडक्टिव टाइम है, उसमें आप एक वीक पहले की रिविजन कर रहे हो. आपका एमसीक्यू सेशन होना है. देन दिस इज फर्स्ट वीक, सेकेंड वीक, थर्ड वीक, फोर्थ वीक, ऐसे ट्यूजडे, थर्सडे और सैटरडे को एलएमएस होते रहेंगे. जो थर्सडे का होगा वो लास्ट वीक का वेंसडे और थर्सडे का होगा. जो सैटरडे का होगा वो लास्ट वीक का फ्राइडे और सैटरडे कवर करेगा. ऐसे हम चलते रहेंगे. Now let's talk of one month later. One month later हम यहां पहुंचे, यहां पे Tuesday. अब ideally इस LMS में सिर्फ Monday और Tuesday cover होना चाहिए था of the previous week, but इसमें first week का Monday और Tuesday भी cover होगा, ये भी cover होगा. So now you are forced to revise what you read here exactly after one month. It is now compulsory for you to revise it after one month. आपको करना ही पड़ेगा. आप कितने भी आलसी हो, आपको करना पड़ेगा. तो your memory gets boosted. हमें ये भी पता है आप डेली रिवीजन नहीं करोगे. अब उसके लिए क्या करा? उसके लिए संडे को देर आर गोइंग टू बी टेस्ट. टेस्ट कैसे? आपने पॉलिटी स्टार्ट किया वीक वन में. वीक वन में पॉलिटी स्टार्ट किया, वीक वन के एंड पे संडे को पॉलिटी का एक 50 एमसीक्यू का टेस्ट हुआ. वीक टू में आपने पॉलिटी पढ़ा, एलएमएस तो चल ही रहे हैं. वीक टू में संडे को एक और 50 एमसीक्यू का टेस्ट हुआ. वीक थ्री में आपने फिर पॉलिटी पढ़ा, वीक थ्री में पॉलिटी खत्म हो गया. तो थर्ड वीक के संडे पर 100 एमसीक्यू का फुल लेंथ टेस्ट हुआ ऑफ पॉलिटी. राइट. अब आपने यहां पर 50 50 100, कितने हो गए? 200 एमसीक्यू कर लिए. हर एलएमएस में भी 25 25 एमसीक्यू होने. तो आपने इस वीक में कितने 25 + 25 + 25 75 एमसीक्यू किए. इस वीक में भी आपने 75 MCQs किए, इस वीक में भी 75 MCQs किए. So you have done 75 into 3, 225 MCQs here. This you have done 50 plus 50 plus 100, you have done 200 MCQs here. Total 425 MCQs you have done of just one subject. Of just one subject you have done 425 MCQs. अब मैं MCQs की बात करता हूं. Why have I been planning this since July? इतना टाइम क्यों लग गया? यूपीएससी जब एमसीक्यू पूछता है, देर आर अ टोटल ऑफ 14 टाइप्स ऑफ एमसीक्यूज यूपीएससी हैज एवर आस्क्ड
आज तक इन 14 के अलावा कोई एमसीक्यू पूछा ही नहीं गया यूपीएससी में। किस टाइप के एमसीक्यू? जैसे आपने देखा होगा एक टू स्टेटमेंट टाइप एमसीक्यू होता है, क्वेश्चन पूछा है स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू, नीचे चार ऑप्शन होते हैं, वन ओनली टू ओनली बोथ नन। एक पेयर बेस्ड एमसीक्यू है, एक अजर्शन रीजन बेस्ड एमसीक्यू है, राइट, एक डिस्क्रिप्टिव एमसीक्यू है कि बहुत बड़ा डिस्क्रिप्शन देके एक टर्म पूछ ली। ऐसे 14 तरह के एमसीक्यूज हैं, हमने इनकी रिलेटिव परसेंटेजेस भी निकाली, 11 लोगों की टीम ये काम कर रही है जस्ट बिल्डिंग दीज एमसीक्यूज। नो एमसीक्यू दैट यू विल सी विल नॉट बी इन एनी ऑफ विल बी आउटसाइड दिस पैटर्न। जितने एमसीक्यूज आप देखोगे वो सारे इन 14 पैटर्न में ही होंगे, दे विल ऑल बी पार्ट ऑफ वन ऑफ दीज। हम इन्हीं बेसिस पे सारे क्वेश्चंस बनाएंगे, सो दैट यू प्रैक्टिस द एमसीक्यूज ऑन बेसिस ऑफ यूपीएससी पैटर्न, एंड आई कैन गिव यू द लिस्ट ऑफ 14 ऑल्सो इफ यू वॉन्ट। उसी बेसिस पे क्वेश्चंस बनाए गए हैं इन द रिलेटिव प्रपोर्शन, दैट मीन्स फॉर एवरी सब्जेक्ट यू आर डूइंग क्लोज टू 500 क्वेश्चंस, राइट, एंड यू आर डूइंग देम ऑन यूपीएससी पैटर्न एंड यू आर रिवाइजिंग एट द राइट टाइम। अब क्वेश्चन क्या है? एक्टिव रिकॉल ही है। So active recall is happening with exact spaced repetition on UPSC pattern. अब इससे ज्यादा मेहनत हम नहीं कर सकते। Honestly, I cannot do more than this and teach. बची भी मेहनत आपकी है, which I am assuming you will do. उसके लिए भी schedule आपके हिसाब से है कि आप सुबह उठ के पढ़ाई करो, जब आप खाना खा के India's Got Latent देख के Netflix पर time waste करके सोचो कि फिर से life में कुछ कर लेते हैं, फिर आप lecture देख लो। Another thing I would like to add upon here, right, that after you have completed polity, ye completely aapko samajh mein aaya hoga, I'm sure you are excited to work with this program now. After polity, we will move to the modern history section, right? The same pattern will follow in modern history as well. Ab jab modern history ka full length test hoga, in that full length test of modern history, we will have some questions of polity. Hai na, you are understanding ki, bhai, gradually hum ek ek subject karte jaate hain. There is one problem in test series. Hai na, main assume karunga ki सभी लोग सोचेंगे अपने एक्सपीरियंस के बारे में, एंड देन विल कमेंट हियर, प्लीज टेल मी दिस थिंग कि आपने लास्ट ईयर ये प्रॉब्लम फेस किया नहीं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में। आप एक एक सब्जेक्ट कंप्लीट करते जाते हैं एंड आप उसके सेक्शनल टेस्ट देते जाते हैं, देन जो आपका फुल लेंथ टेस्ट है विच कवर ईच एंड एवरी सब्जेक्ट, वो आप जाके अटेम्प्ट करते हैं अप्रैल में, है ना, और आप सारे सब्जेक्ट को एक साथ कैसे हैंडल करना है वो आप सीख नहीं पाते। ये होता है, ये मैंने काफी लोगों से सुना है, मेरे साथ भी होता है। हाँ, कि सेक्शनल टेस्ट में तो हम अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बट जब मल्टीपल सब्जेक्ट एक साथ आते हैं तो हम अच्छा स्कोर नहीं कर पाते। टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम व्हाट वी आर गोइंग टू डू, कि जब हिस्ट्री हम कर रहे होंगे, मॉडर्न हिस्ट्री का जब हम फुल लेंथ टेस्ट करेंगे, देन सम क्वेश्चन ऑफ पॉलिटी विल बी देयर। फिर उसके बाद जब हम इकोनॉमिक्स कर रहे होंगे या ज्योग्राफी कर रहे होंगे, इन द फुल लेंथ टेस्ट ऑफ ज्योग्राफी देयर विल बी सम क्वेश्चन ऑफ पॉलिटी, मॉडर्न हिस्ट्री एंड इकोनॉमी एज वेल। फिर आप मुझे बताइए, एंशियंट मिडिवल आर्ट एंड कल्चर का 100 क्वेश्चन का टेस्ट बनता ही नहीं है। There is no point of practicing. मैं 2-3 साल से YouTube पे भी बोल रहा हूँ कि ancient medieval art and culture का 100 question का test practice करना नहीं बनता। तो AMAC का जो sectional test होगा, उसमें we will have question from economy, geography, polity and modern history as well, and so on. In the IR test as well, in the environment test as well. तो ये एक meticulous approach हमने design करी है periodic revision के लिए, है ना, ताकि आपकी अलग अलग methodology से, है ना, एक क्लास में रिवीजन हो रहा है, एक आप खुद रिवीजन कर रहे हैं, एक टेस्ट दे रहे हैं, एक एलएमएस अटेंड कर रहे हैं, तो इस तरीके से पीरियोडिक रिवीजन होगी तो जो रिटेंटिविटी ऑफ कंटेंट है इट विल बी मच मच हायर, है ना। आई होप सभी लोगों को पसंद आया होगा ये आंसर। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, एक यहाँ पे पीवाईक्यूज रह गए, इट इज आवर कमिटमेंट टू यू कि 10 साल में जितने पीवाईक्यूज यूपीएससी ने पूछे किसी भी सब्जेक्ट में वो इन क्लासेस में कवर होंगे। तो आपने पीवाईक्यूज कर लिए, आपने टेस्ट दे दिए, आपने स्पेस टाइम पे रिवीजन कर ली, आपने मल्टीपल सब्जेक्ट्स के इंटरमिक्स टेस्ट दे दिए, आपने एक महीना पुराने टेस्ट दे दिए, सारे टेस्ट आपने यूपीएससी पैटर्न पे दिए, सो नो एनी इशू ऑफ द एमसीक्यूज इज गोइंग टू रिमेन एनी मोर अगर आप इसको कर लेते हो तो। द कंटेंट इज टॉप नॉच, द फैकल्टी आपको पता ही है, आवर टीम हैज कंबाइंड एक्सपीरियंस ऑफ 4 सिलेक्शंस एंड 10 इंटरव्यूज, द कंटेंट इज टॉप नॉच, द फैकल्टी इज टॉप नॉच एंड वी हैव सॉल्व्ड द टेस्ट प्रॉब्लम ऑल्सो। ऐसा नहीं है मार्केट में कुछ, यू विल नॉट फाइंड अ यू नो रिप्लेसमेंट ऑफ दिस इन द मार्केट। ऑल राइट, सो आई होप यू हैव अंडरस्टैंड दिस डेली शेड्यूल फॉर योरसेल्फ, है ना। नाउ आई थिंक वी कैन मूव अहेड विद द नेक्स्ट थिंग। टेस्ट सीरीज की बात सर हो चुकी है, राइट, बस यहाँ पर एक दो पॉइंट्स दैट वी आर ऑल्सो गिविंग यू अ वीडियो ऑफ पोस्ट टेस्ट डिस्कशन, एंड दे आर गोइंग टू बी इस शेड्यूल के हिसाब से
देर आर गोइंग टू बी 20 सेक्शनल टेस्ट ऑफ जीएस, 8 फुल लेंथ टेस्ट ऑफ जीएस. उस हिसाब से ये शेड्यूल है, उसी शेड्यूल के हिसाब से हमने कैलकुलेट कर लिया, यही बनता है. यू द शेड्यूल यू हैव अंडरस्टूड. ऑलराइट. एंड एक क्वेरी यहाँ पे हर किसी का आता है ना, यही टेस्ट सीरीज की स्लाइड में उसे डील करते हैं. डू यू नीड टू अटेंड द टेस्ट सीरीज ऑफ एनी अदर इंस्टीट्यूशन, है ना? वी विल बी वेरी अनबायस्ड अबाउट दिस इशू. लुक, टेस्ट सीरीज इन द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, नो टेस्ट सीरीज कैन मैच द यूपीएससी स्टैंडर्ड. कोई भी हो, है ना? इवन वेन इवन वी कांट, हम आपको ये नहीं बोल रहे कि एक ऐसी टेस्ट सीरीज है ना जिससे कि सारे यूपीएससी के क्वेश्चन आ जाएंगे. यूपीएससी स्टैंडर्ड टेस्ट सीरीज, जिस टाइप की लोग चीजें बोलते हैं ना, वॉट वी आर सेइंग, वी हैव डिजाइन द टेस्ट सीरीज सो दैट यू कैन एक्चुअली रिवाइज योर कॉन्टेंट. टेस्ट सीरीज का पर्पज क्या है? जो कॉन्टेंट आपने पढ़ा है उसका एप्लीकेशन पार्ट आप सीखें. इट इज एन एमसीक्यू प्रैक्टिस थिंग. तो विद दैट अंडरस्टैंडिंग वी हैव डिजाइन दिस टेस्ट सीरीज. यू नीड नॉट to join any other test series. Please listen to this thing carefully. आपको कोई और test series join करने की ज़रूरत नहीं है. जितने question हम यहाँ पे practice कराने वाले हैं, है ना, it will be enough for you. But I'm sure कुछ full length test आप देना चाहोगे. So what we are going to do, है ना, and देने भी चाहिए, we will suggest you, है ना, in the month of April and May, है ना, आप कुछ full length test किसी और institute के जाके center पे दो, है ना, जो Sunday को कुछ test होते हैं, वो देने चाहिए. That is totally fine. देर आर अदर पीपल एज वेल हु आर डूइंग गुड वर्क. कोई प्रॉब्लम नहीं, हम खुद बताएंगे आपको यहाँ खड़े होके, है ना, कि यार ये इंस्टीट्यूट अच्छे टेस्ट बना रहे हैं, आप जाके इनका एक सिमुलेटेड टेस्ट यहाँ पे जाके दो. वो देने चाहिए, है ना, वो हम आपको खुद सजेस्ट करेंगे. बट यू नीड नॉट टू ज्वाइन द टेस्ट सीरीज ऑफ एनी अदर इंस्टीट्यूशन. यू कैन कंप्लीटली रिलाई ऑन द टेस्ट सीरीज विच वी आर गोइंग टू प्रोवाइड यू. आई होप दिस डाउट आई हैव क्लियर फॉर यू. राइट, आपसे करंट अफेयर्स की बात करते हैं. पहले तो द पर्सन हु इज टीचिंग यू करंट अफेयर्स हियर, है ना, अभी तक करंट अफेयर्स की क्या अप्रोच है? या तो रैंडम न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं या कोई कंपाइलेशन पढ़ रहे हैं. बट द पर्सन हु इज टीचिंग यू करंट अफेयर्स हियर, पहले तो जस्ट टेक अ मोमेंट एंड रियलाइज दिस इज अ पर्सन हु हैज क्लियर्ड दिस एग्जाम 3 times. हमसे एक बार नहीं निकल रहा है प्रीलिम्स भी. ये सर 3 एग्जाम निकाल के बैठे हैं, 3 रैंक ले आए हैं. इनकी तीनों रैंक को अगर आप जोड़ दो, एड कर दो, तो भी टोटल 600 है. लोगों की 600 रैंक भी नहीं आ रही है. सो दिस इज द पर्सन हु इज टीचिंग यू करंट अफेयर्स. सो फर्स्ट रियलाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ करंट अफेयर्स हियर, राइट, एंड द इंपॉर्टेंस वी हैव गिवन टू करंट अफेयर्स बाय मुदित सर टीचिंग इट. अब करंट अफेयर्स कैसे कंडक्ट होगा सर, इस बारे में प्लीज एनलाइटन. फर्स्ट ऑफ ऑल रिगार्डिंग करंट अफेयर, आई वुड लाइक टू आस्क वन थिंग टू ऑल ऑफ यू जिन्होंने स्पेशली प्रीलिम्स 2024 दिया था. मोस्ट ऑफ यू स्टडी द पीटीज, isn't it? है ना, जो PT 365 आता है. How many question were there from that PT in last year prelims examination? Tell me honestly. जब PT पढ़ाओ या कुछ भी पढ़ाओ आपने मार्केट में, जो भी करंट अफेयर के सोर्सेज आपने पढ़े हैं, है ना, हाउ मेनी क्वेश्चन वर देयर इन द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन ऑफ लास्ट ईयर? टोटल 5 questions were there. ठीक है, तो पहले तो ना उसका फियर खत्म करते हैं, तभी समझ में आएगा. पहले एक चीज का फियर खत्म करते हैं. एक सर एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछना चाहूंगा. हाउ मेनी आवर्स डिड यू स्पेंड ऑन यूट्यूब ऑन वॉचिंग पीटी 365 वीडियोस? लेस देन 5 और मोर देन 5? ये भी बताना प्लीज. हाउ मेनी आवर्स डिड यू स्पेंड ऑन यूट्यूब वॉचिंग वीडियोस ऑफ पीटी 365? मोर देन 10 कह रहा है कोई, राइट? क्योंकि सर वो सबसे आसान काम है. लोग आके पीटी की PDF पढ़ के चले जाते हैं, वो PDF रीडर्स बन जाते हैं लोग. राइट, इज अ ट्रेंड इन प्रीलिम्स. क्या फायदा हुआ? तो वी नीड टू हैव सम कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस ऑफ रीडिंग द पीटी मटेरियल व्हिच एग्जिस्ट इन द मार्केट. मैं आपको ऑनेस्टली ट्रेंड बताऊंगा, मेरा यही काम है, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर करूं, है ना. दीस पीटीज गॉट पॉपुलराइज्ड इन 2016, है ना, इन 2016. मैं यहां खड़े होकर बोल रहा हूं एट सारथीएस प्लेटफॉर्म, जो मार्केट में पीटीज हैं, है ना, इन 2016 प्रीलिम्स एग्जामिनेशन देयर वर अराउंड 50 क्वेश्चंस डायरेक्टली फ्रॉम द मटेरियल जो अभी आप करंट अफेयर के लिए पढ़ते हो. बट यूपीएससी हैज अ स्ट्रॉन्ग स्कैनर, दे अंडरस्टैंड दिस थिंग कि अगर कहीं से क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं तो वो डाइवर्सिफाई कर देते हैं. राइट नाउ पीटी इज हैज बिकम अ एसेंशियल इविल, नॉट नेसेसरी इविल. इट हैज, आप जब भी पीटी पढ़ते हो आपका बहुत सारा टाइम उसके अंदर जाता है और क्वेश्चन आ नहीं रहे. अब आप मुझे बताओ पढ़ना बनता है या नहीं? पहले तो पुरानी अप्रोच के बारे में बात करते हैं, तभी नई अप्रोच आपके माइंड में जाएगी. प्लीज टेल मी दिस थिंग ऑनेस्टली, पहले उसका फियर खत्म करते हैं. अभी तो आप हमारी बात मान लोगे, फिर मार्च अप्रैल में वापस पीटी उठा लोगे,
ना यही होता है। अभी आप मान लो हाँ सर सही बात कह रहे हो, क्वेश्चन नहीं आ रहे, बट फिर फियर साइकोसिस आएगा, है ना, यू विल बी लाइक कि पीटीस फॉलो कर लेते हैं क्योंकि फोमो बन गया एक मार्केट में, है ना। प्लीज टेल मी दिस थिंग, कोई कॉस्ट बेनिफिट के पॉइंट ऑफ व्यू से डू यू थिंक दैट वी शुड स्टडी द पीटीस? वो तो नहीं करना है, हमारे पास भी परफेक्ट सॉल्यूशन शायद ना हो, ठीक है, हम अभी वो डिस्कस करेंगे व्हाट इज द बेस्ट सॉल्यूशन दैट वी कैन प्रोवाइड, बट रीडिंग पीटी इज नॉट द सॉल्यूशन, है ना, इस बात पे हम एग्री करेंगे। तो नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन द करंट अफेयर, देखिए देयर आर टू थिंग्स दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड। फर्स्ट ऑफ ऑल देयर आर सर्टेन टॉपिक्स ऑफ द करंट अफेयर, है ना, व्हिच आर इंटीग्रेटेड टू द स्टैटिक पार्ट, राइट, है ना, इफ वी टॉक अबाउट द साइंस एंड टेक, इफ वी टॉक अबाउट द आईआर व्हिच आई एम गोइंग टू टीच, एनवायरमेंट डॉक्टर शिविन विल टेक, तो जितने भी इस टाइप के करंट अफेयर के टॉपिक्स होंगे, है ना, सर्टेन टॉपिक्स वी आर गोइंग टू कवर इन द स्टैटिक क्लास इटसेल्फ। ऐसे एब्सोल्यूट वाटर टाइट कंपार्टमेंट नहीं है, है ना, कि करंट अफेयर बिल्कुल अलग है और स्टैटिक बिल्कुल अलग है, तो सर्टेन इश्यू वी आर गोइंग टू कवर इन आवर इंडिविजुअल सब्जेक्ट। अलॉन्ग विद दैट, है ना, अ डेडिकेटेड करंट अफेयर क्लासेस विल बी टेकन बाय मुदित जैन सर, है ना, ही विल बी डीलिंग विद द करंट अफेयर इन दिस कोर्स, वी विल बी डीलिंग विद द करंट अफेयर विच इज प्रिलिम सेंट्रिक। प्लीज रिमेंबर दिस थिंग, है ना, हमें जो अपनी बाउंड्रीज हैं वो वेरी वेल डिफाइंड रखनी है, है ना, बिकॉज इफ वी स्टेप इनटू द मेंस डोमेन दिस विल बी नेवर एंडिंग प्रोग्राम। सो मुदित सर विल कवर प्रिलिम सेंट्रिक प्रोग्राम एंड, है ना, आफ्टर वॉचिंग मुदित सर कॉन्टेंट वीडियो लेक्चर एंड द पीडीएफ रिविजन फ्रेंडली पीडीएफ विच इज गोइंग टू प्रोवाइड यू, यू नीड नॉट टू स्टडी एनीथिंग एल्स फॉर द करंट अफेयर, है ना, प्लीज ये लिख लो कहीं पे, है ना, क्योंकि ये फोमो आपको आएगा फेब्रुअरी एंड मार्च में, है ना, इफ यू आर फॉलोइंग मुदित जैन सर फॉर द करंट अफेयर, है ना, आपको कुछ और करंट अफेयर का फॉलो करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। हैव यू अंडरस्टूड दिस थिंग, है ना। नाउ कमिंग टू द ओरिजिनल स्टैटिक व्हिच वी हैड, ओरिजिनल स्टैट्स व्हिच वी हैड डिस्कस्ड विद यू इन द अर्लियर पार्ट ऑफ द वीडियो, रफली करंट अफेयर इज 15% ऑफ योर पेपर, राइट, 15% है पेपर का, राइट, तो उतना ही टाइम देना बनता है उसे, राइट सर, बिल्कुल लॉजिकल बात है, हाँ, 15% है पेपर का तो 15% टाइम जाएगा, राइट, उसके बाद भी अगर हमने साइंस एंड टेक एनवायरनमेंट आईआर डिटेल में पढ़ लिया है तो 15% भी नहीं बचा, राइट, उन 15 में से सर 7 क्वेश्चन तो आईआर के हैं, राइट, तो हम आईआर को भी तो टाइम दे रहे हैं, सो इट इज ओनली 7%, राइट, मैक्सिमम 1 out of 7 days शुड बी गिवन टू करंट अफेयर्स, राइट, इससे ज्यादा तो बिल्कुल भी नहीं बनता है, तो वही हमारा अप्रोच रहेगा यहाँ पे। नाउ लिसन टू दिस थिंग वेरी केयरफुली, वी विल बी प्रोवाइडिंग यू करंट अफेयर लाइव क्लासेस, हम करंट अफेयर लाइव क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, मुदित सर विल बी टीचिंग द करंट अफेयर, बट हियर इज आवर सजेशन टू यू एज योर मेंटर, एज योर टीचर, यू नीड टू फॉलो, वी विल प्रोवाइड यू वन वीडियो, वन मर्ज वीडियो ऑफ द करंट अफेयर ऑन संडे, है ना, फ्रॉम जनवरी ऑनवर्ड्स, तो फ्रॉम जनवरी ऑनवर्ड्स एवरी संडे यू विल गेट अ 4-hour वीडियो, रफली 4-hour वीडियो, है ना, विच विल कवर द करंट अफेयर, बस वो वीडियो आपको देखना है, उसके अलावा ऑफकोर्स उसका जो पीडीएफ कॉन्टेंट होगा, रिविजन फ्रेंडली मटीरियल मुदित सर इज प्रिपेयरिंग फॉर यू दैट यू नीड टू रिवाइज ऑन योर ओन, है ना, उसके अलावा आपको करंट अफेयर के लिए कुछ और फॉलो नहीं करना है, है ना। इफ यू वॉन्ट टू अटेंड द लाइव तो भी आप लाइव भी अटेंड कर सकते हैं, कोई मनाही नहीं है हमारी साइड से, है ना, बिकॉज हमने आपको कमिट किया है तो हम लाइव एक्सेस भी आपको देंगे, बट वॉट वी आर अंडरस्टैंडिंग एट दिस स्टेज इज कि आपका एक डेली क्लास है, वन क्लास यू आर हैविंग ऑन द डेली बेसिस From Monday to Saturday, है ना, अब संडे को आप सुबह टेस्ट दोगे, है ना, संडे को हम ये भी सजेस्ट करते हैं फ्रॉम इवनिंग यू कैन हैव अ ब्रेक फॉर योर ओन सेल्फ, है ना, एक आधा दिन संडे को आपको अपने लिए रखना भी चाहिए, बट जो आफ्टरनून का टाइम है संडे को, है ना, दैट यू कैन यूटिलाइज फॉर द करंट अफेयर, सुबह टेस्ट दिया, दिन में करंट अफेयर करा, शाम को आपने थोड़ा चिल किया, देन आपकी प्रोडक्टिविटी वापस आई, मंडे से वापस से सेम शेड्यूल स्टार्ट, है ना। आई होप वी हैव मेड दिस थिंग वेरी मच क्लियर कि आपको करंट अफेयर यहाँ पे कैसे हम हैंडल करेंगे। अगेन सर, आई विल जस्ट रीट्रेट व्हाट सर हैज सेड, रिकमेंडेशन है संडे को एक मर्ज वीडियोस होगी, आई थिंक इट विल बी अराउंड 3 hours, मर्ज करेंगे तो सर टाइम भी कम हो जाता है उसका, यू रिमूव द इररेलेवेंट पार्ट्स एंड एवरीथिंग, वो 3 hours की वीडियो संडे को देख लेना। इसके अलावा करंट अफेयर्स के लिए ना न्यूज़पेपर पढ़ना, ना कोई पीटी पढ़ना, ना कुछ और करना, टाइम ही नहीं है, 15% भी नहीं है वो एग्जाम का, 10% से कम है, यू कैन नॉट स्पेंड मोर देन 10% ऑफ योर टाइम on something that delivers only 10% of the output. It is basic economics. अगर 10% output आ रही है, तो आप 10% काम करोगे. That's it. और वो है, 1 day out of 7 is more than 10% anyway. Right, right. तो सिर्फ संडे को करके, that's it. इसके beyond नहीं जाना. So again, एक comment और है जिसको मैं address करूंगा. Just one question जो कि relevant है at this stage, कि you are already in Mudit sir current affair course. तो problem solved. If you are already studying
ईयर लॉन्ग करंट अफेयर विद मुदित जैन सर इन विद प्रीलिम्स एंड मेंस एग्जामिनेशन जो सर कवर कर रहे हैं अभी करंट अफेयर क्लासेस में, देन स्टिक टू दैट ओनली, है ना। आपको डुप्लीकेशन नहीं करना है, इट इज हाईली इंपॉर्टेंट, है ना, कि डुप्लीकेशन कहीं एफर्ट का नहीं होना चाहिए। अगर आपने मुदित सर का भी करंट अफेयर कोर्स ज्वाइन कर रखा है विच इज अ ईयर लॉन्ग कोर्स विच इज हैंडलिंग प्रीलिम्स एंड मेंस इन एन इंटीग्रेटेड मैनर, है ना, देन यू नीड नॉट टू फॉलो द करंट अफेयर क्लासेस विद इन दिस पीआरपी प्रोग्राम। देखिए हमारा काम आपको सारी चीजें प्रोवाइड करना है, बट इट डजंट मीन कि आप अपनी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से, है ना, चीजों को फॉलो नहीं करोगे। एब्सोल्युटली, ठीक है। तो आई होप दिस थिंग इज वेरी मच क्लियर इन योर माइंड नाउ। राइट सर, अब जाते हैं सर PYQs पे, ऑल्दो ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, यहाँ ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। PYQs आर गोइंग टू बी कवर्ड इन द लेक्चर्स। जैसे मैं आपके साथ इकोनॉमी करने वाला हूँ, साइंस एंड टेक करने वाला हूँ, एनवायरमेंट करने वाला हूँ, मैंने आपको DNA पढ़ाया, राइट? मैं करता हूँ ये डिफेंस वाले क्वेश्चन को आंसर, ये मैं जरूर आंसर करूंगा। मैंने आपको साइंस एंड टेक पढ़ाया, मैंने आपको उसमें DNA पढ़ाया, DNA पे जितने PYQs आए हैं जब तक वो खत्म नहीं हो जाएंगे तब तक मैं आगे नहीं जाऊंगा। अभी किसी ने चैट में पूछा, आप लोगों को चैट नहीं दिख रही है, हमें दिख रही है, किसने चैट में कहा सर 2024 प्रीलिम्स में देयर वर थ्री डिफेंस रिलेटेड क्वेश्चंस। YouTube पे मेरा 2023 का प्रीलिम्स का कोर्स साइंस एंड टेक का अवेलेबल है, उसमें वो तीनों क्वेश्चंस कवर्ड हैं, बिकॉज वी कवर करंट अफेयर्स व्हेन वी आर डूइंग दिस एंड वी कवर PYQs आल्सो। अगर स्टैटिक साइंस एंड टेक का पढ़ते तो वो तीनों क्वेश्चन हो जाते, और वो आज भी, वो एक साल पुराने कोर्स में भी कवर्ड है। वो इसीलिए है बिकॉज साइंस एंड टेक इज आल्सो अ स्टैटिक सब्जेक्ट। करंट अफेयर्स इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर से हिंट मिलती है, इस बार डिफेंस इंपॉर्टेंट नहीं होता, तब था क्योंकि रफाल डील हो रही थी, तब था क्योंकि तेजस हमने सेल किया था इजिप्ट को, तभी जनरेशन फाइटर्स आए थे। सो सर द पॉइंट हियर इज कि PYQs वी विल डू विद द क्लास वी विल डू द PYQs। अगर मैं आपको साइंस एंड टेक पढ़ाऊं, मैं आपको एनवायरमेंट पढ़ा रहा हूं, मैं आपको इकोनॉमी पढ़ा रहा हूं, मुदित गुप्ता सर इज टीचिंग यू पॉलिटी, कबल सर इज टीचिंग यू हिस्ट्री, मुदित सर इज टीचिंग यू करंट अफेयर्स, पल्लवी मैम इज टीचिंग यू ज्योग्राफी, Before they cover the PYQs of the last 12 years, we will not move on. हम आगे जाएंगे ही नहीं. So all the tests that we have promised you, plus all the PYQs, we will do in this course only. आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है. ठीक है, तो PYQ का problem भी solve हो गया. One thing I would like to address once again, we are not ignoring current affair. अब जाके market में ये मत बोलना कि वरुण सर एंड शिविन सर current affair पढ़ने के लिए मना कर रहे हैं. जो हम सर को बोला है करंट अफेयर्स पढ़ाने के लिए, मुदित सर टू बोथ ऑफ अस उनकी किताब पढ़ के वी हैव गिवन आवर एग्जाम्स, राइट? तो करंट अफेयर हम इग्नोर करने को नहीं बोल रहे हैं, वी आर ट्राइंग टू ब्रिंग द बैलेंस टू योर प्रिपरेशन, है ना, बी वेरी ऑब्जेक्टिव। सब लोग यूपीएससी लेवल की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सब लोग मैच्योर है, स्मार्ट है, है ना, वी आर नॉट सेइंग, है ना, कि करंट अफेयर नहीं करना है या कम एफर्ट डालना है, वी आर सेइंग वी हैव टू ब्रिंग बैलेंस टू योर प्रिपरेशन, है ना, इनपुट आउटपुट को कैलकुलेट करते हुए चलो, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हुए चलो, ठीक है? I hope you have understood this thing. And sir, I am pretty sure that अगर मुदित सर मटेरियल बनाएंगे, जो उसका आउटपुट होगा versus जो मार्केट की PT का आउटपुट होगा, definitely someone who has cleared this exam so many times will have a much better material. You can rely on this other than the coaching compilations that are available. And even his dedication, अगर मैं आपको बताऊं, because all of you know that he is teaching ethics and essay in our mains mentorship program, and his ethics and essay will be completed by December. From January to May, he is not going to teach anything else. And he has decided on himself that he will completely focus on the current affair. And aur us problem ko hum solve karenge, theek hai? So you can completely rely upon the material which we are going to provide you. Another doubt, ek important cheez, kyunki isko current affair ko ek baar mein complete cover karte hain. Again, somebody saying ki if we are following this prelims revision program and current affair hum yahin pe follow karte hain, then what about the current affair for the mains? ना, that current affair for the mains is covered in MMP plus program, ठीक है ना? तो there is no problem with respect to the current affair of mains for the student who are the part of MMP plus program, ठीक है? चलिए, done. अब sir, let's come to mentorship sessions. I think you are the best person to address this, sir. So again, although I would say like the elimination trick, ये mentorship ना बहुत ज़्यादा discuss होने लग गया है, right? है ना? And again, आसान है ना सर करना, पढ़ाना मुश्किल होता है, right? तो mentorship में ज्ञान की बातें करनी है भाई, है ना? आपने देखा होगा कि not to point out any single individual, but एक गाइडेंस से ऊपर पहुंचा दिया mentorship को, इट इज लाइक कि ज्ञान की बातें करके आप एग्जाम क्रैक कर दोगे, वो नहीं होने वाला, इट इज नॉट गोइंग टू हैपन, राइट? तो हम मेंटरशिप हम प्रोवाइड करेंगे,
एंड वी विल बी गाइडिंग यू ऑन डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ द एग्जामिनेशन थ्रू मल्टीपल लेयर्स. मल्टीपल लेयर्स का क्या मीनिंग है, अभी जो हम कर रहे हैं वो भी तो मेंटरशिप है. वी आर गाइडिंग यू, इजंट इट, अबाउट द एग्जामिनेशन. इसके बाद हम स्ट्रेटजी सेशंस लेंगे. स्ट्रेटजी सेशंस विल बी लाइक दिस ओनली, जहां पे हम सब्जेक्ट स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे आपसे कि पॉलिटी किस तरीके से हैंडल करना है, है ना, इकोनॉमी किस तरीके से हैंडल करना है, टेस्ट किस तरीके से सॉल्व करना है, ऑल द एस्पेक्ट ऑफ द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन वी विल बी डिस्कसिंग विद यू, है ना. इधर मी, डॉक्टर शिविन और मुदित जैन सर विल बी टेकिंग दी स्ट्रेटजी सेशन बिफोर द स्टार्ट ऑफ सब्जेक्ट. अब जैसे पॉलिटी हम 25 को स्टार्ट करेंगे, तो 25 से पहले वी विल टेक वन स्ट्रेटजी सेशन ऑफ पॉलिटी, राइट. ऐसे ज्योग्राफी जब स्टार्ट करेंगे उससे पहले ज्योग्राफी का सेशन, मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे उससे पहले मॉडर्न हिस्ट्री का सेशन. यहाँ पर एक और सरप्राइज है जो मैं अभी वंस वरुण सर इज कंप्लीट, यू नो, डन, उसके बाद मैं आपको सरप्राइज दूंगा. प्लीज स्टे फॉर दिस सरप्राइज. दिस फ्रॉम माय साइड, फ्रॉम माय फैमिली साइड टू यू. ऑलराइट. सो स्ट्रेटजी सेशन में वन हो गया सब्जेक्ट स्ट्रेटजी, एंड सेकंड विल बी जनरल स्ट्रेटजी. जनरल स्ट्रेटजी का क्या मीनिंग हो गया, टेस्ट कैसे सॉल्व करना है ना, एलिमिनेशन कैसे यूज करना है, सर्टेन थिंग्स वी विल डिस्कस इन दीस एक्सक्लूसिव स्ट्रेटजी सेशन. इट इज द पार्ट ऑफ गाइडेंस एंड मेंटरशिप फ्रेमवर्क विद इन दिस प्रोग्राम. इसके बाद अगली जो क्वेरी आपकी आती है विद इन द मेंटरशिप इज समटाइम्स यू हैव सम पर्सनल प्रॉब्लम्स. पर्सनल मतलब कोई भी आपका इंडिविजुअल डाउट आ सकता है. पर्सनल प्रॉब्लम, रिलेशनशिप प्रॉब्लम की बात नहीं कर रहे हैं, है ना, बट हम आपके एकेडमिक प्रॉब्लम्स की बात कर रहे हैं. टू डिस्कस द एकेडमिक प्रॉब्लम, है ना, यू विल बी हैविंग जूम सेशंस, है ना, विद सारथी आईएएस मेंटर्स. एंड एज वी हैड कमिटेड, नन ऑफ द मेंटर एट सारथी आईएएस with whom you are going to be connected on Zoom will be having lesser experience than the interview in UPSC CSE exam. है ना, minimum interview आपके mentor ने जरूर दिया होगा, ताकि जो आपको guide कर रहे हैं उसकी कुछ credibility होनी बहुत जरूरी है ना. देखिए, जब एक कोई भी एक विजन कैरी करता है, हम अपने विजन में खाली बोलते नहीं है. आपको लगता होगा हम क्रेडिबल क्रेडिबल क्यों बोलते हैं, बिकॉज वी आर वर्किंग ऑन दैट विजन एट एवरी लेयर, ठीक है ना. तो एट दिस लेयर, एट मेंटरशिप, है ना, यू विल बी हैविंग जूम सेशन विद पीपल हु हैव गिवन इंटरव्यू टू दिस एग्जामिनेशन. नाउ व्हाट इज द सरप्राइज? तो सरप्राइज ये है दैट ऑन यूट्यूब आई हैव बीन टॉकिंग ऑफ मेंटल हेल्थ सिंस अ वेरी लॉन्ग टाइम. बट मेंटल हेल्थ इज नॉट ओनली, यू नो, समथिंग दैट वी नीड टू डू जब हमारी मेंटल हेल्थ खराब हो जाए. नॉट व्हेन जब ऐसा हो गया कि यार अब डिप्रेशन हो रही है, अब मैं क्या करूं, अब एंग्जाइटी हो रही है, अब मैं क्या करूं. इट इज एवरीवेयर. प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. एंड आई थिंक द माइंडसेट इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर. अब हम एग्जाम में जाने वाले हैं. द एग्जामिनेशन माइंडसेट, एग्जाम जो होता है, इन साइकोलॉजी टर्म्स इट इज कॉल्ड अ लाइफ ऑल्टरिंग मेजर इवेंट. लाइफ ऑल्टरिंग मेजर इवेंट है वो, राइट. तो वहां पर एक माइंडसेट होती है, हमें डर लगता है, हमें फियर आएगा, हमें एंग्जाइटी आएगी. एंड दिस इज अ फैक्ट. फैक्ट है, मैं भी दोबारा प्रीलिम्स देने जाऊंगा. मेरे हर बार प्रीलिम्स में 105 से ऊपर नंबर आए हैं. फॉरेस्ट का कट ऑफ भी आराम से क्लियर हुआ. मैं दोबारा प्रीलिम्स देने चला जाऊं, मुझे भी डर लगेगा. इट इज गोइंग टू बी फियरफुल. इट इज गोइंग टू बी एंग्शियस फॉर अस. हमें डर लगना है ही. द बेस्ट वे टू डील विद इट इज टू अंडरस्टैंड दिस, अप्रिशिएट दिस, अंडरस्टैंड दिस कि हाँ यार डर लगता है, बट वी हैव टू डील विद इट. सर, फॉर दिस आई एक्चुअली स्पोक टू माय मदर. माय मदर इज डॉक्टर सविता चौधरी एंड शी इज अ एमडी इन पीडियाट्रिक्स. शी हैज अ डिग्री इन एडोलेसेंट मेंटल हेल्थ. शी हैज टू WHO फेलोशिप्स ऑफ मेंटल हेल्थ. शी इज अ फेलो ऑफ किशोर उदय प्रोग्राम ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. She is the president of Mission Pink Health in the state of Haryana. And she has agreed that she will be taking one session every month with you. One session every month for this exam mindset. And the best part is she has seen me cry in my attempts. Unhone mere se dekha hai ki kaise dar lagta hai. Kaise fear hota hai. Preparation hone ke baad bhi dar lagta hai. Theek hai? Preparation hone ke baad bhi lagta hai ki yaar nahi ho raha. Main first attempt mein ek din pehle apni mummy ko keh raha tha main dene nahi jata. नंबर कितना है सर? 115. बिकॉज दैट फियर इज ऑलवेज देयर. सो माय मदर हैज अग्रीड दैट शी विल टेक सेशंस विद यू लाइक दिस वन. द फर्स्ट सेशन विल हैपन ऑन अपकमिंग सैटरडे. सैटरडे को ये सेशन होगा. माय मॉम विल बी टेकिंग इट. डॉक्टर सविता चौधरी, माय मॉम विल बी टेकिंग इट. एंड इट विल बी, ऑल दीज सेशंस विल बी अबाउट द साइकोलॉजिकल माइंडसेट वी नीड टू हैव टू अवॉइड दिस फियर एंड एंग्जाइटी. फियर एंग्जाइटी होगी, हम उसे मिनिमाइज कर सकते हैं. उसके लिए क्या टेक्निक्स हैं और क्या एक मेडिकली क्वालिफाइड बंदा आपको बताए कि व्हाट आर द टेक्निक्स दैट वी कैन यूज टू एंश्योर कि हमारा माइंडसेट सही रहे. दैट इज माय सरप्राइज फॉर यू. दैट इज इंक्लूडेड हियर. हमने कभी इसको एज अ फीचर ब्रांड नहीं किया.
because this is something that's very personal for me, but ab orientation ho rahi hai, so I think it is important for you to know. We will ensure ki aap log is cheez ko jitna hum apni taraf se de sakte hain, aap log, you listen to these sessions and you minimize your anxiety and fear, because education is not just about content, it is much more than that. All right, wonderful surprise, and I believe another element of credibility added to the Sarthi IAS team. Right, sir. All right, thank you. So what will be the timing of live MCQ solving session? Live MCQ solving session ka time hai 12:30 PM, right? And it will start from 3rd of December. Theek hai? Before that, revision lecture ka jo timing hai, it will be 4:30 PM. This revision lecture, first polity lecture, we are starting on 25th of November. Theek hai? So iske 1 week baad, hai na, we will be having LMS. Theek hai? Ye hum samajh chuke hain already, 1 week baad kyun ho raha hai? This also we have understood. There is going to be no clash with any class of MMP plus. यार एक बात समझो, अगर मुझे यहाँ क्लास लेनी है और मुझे ही MMP plus में क्लास लेनी है, तो क्लैश कैसे हो सकता है? Unfortunately, I don't have a body double. होता तो थोड़ा ठीक रहता, थोड़ा काम कम हो जाता मेरी लाइफ में, बट अनफॉर्चुनेटली मैं एक ही हूँ, तो मैं एक ही जगह हो सकता हूँ एक टाइम पे. So we will discuss that. We had taken this query as well, right. कि mains examination के साथ कैसे sync करना है. तो I hope class timing issue is pretty much solved. ठीक है, now we can move to the next slide. Faculty, we have already introduced to you in the launch video as well. So here, your favorite Dr. Shivin sir will be covering economy, environment, and science and tech. And we are proud to bring Kaval Baweja sir back to our team. He will be handling the history section, modern history, ancient medieval art and culture. Then Pallavi ma'am will be handling the geography and mapping. Here, for the mapping part, she will be covering static mapping, जो ज्योग्राफी में पूछी जाती है. डायनेमिक मैपिंग पार्ट आई विल कवर इन द इंटरनेशनल रिलेशंस. हियर मुदित गुप्ता सर, है ना, ही विल बी टीचिंग यू पॉलिटी. तो यहीं से हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम. ही विल बी हैंडलिंग द सीसेट एस्पेक्ट एज वेल. देन मुदित सर विल बी हैंडलिंग द करंट अफेयर एंड आई विल बी टेकिंग इंटरनेशनल रिलेशंस अलॉन्ग विद दैट लाइव एमसीक्यू सॉल्विंग सेशन एंड स्ट्रेटजी सेशन. ठीक है, तो दिस इज द क्रेडिबल टीम विच वी वर टॉकिंग अबाउट, विच विल बी हैंडलिंग ऑल ऑफ योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन प्रिपरेशन for you. Now, next thing, एक बार शेड्यूल हम देख लेते हैं. देखिए ब्रॉड लेवल पे ये शेड्यूल आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, यू कैन जस्ट चेक आउट. फर्स्ट वी विल बी हैंडलिंग द पॉलिटी. टाइमिंग हमने बताया आपको लेक्चर का 4:30 पीएम पे. 3 weeks वी आर गोइंग टू स्पेंड फॉर द पॉलिटी एंड देन वी आर गोइंग टू द मॉडर्न हिस्ट्री सेक्शन. इसको हम फास्ट ट्रैक कर सकते हैं आई थिंक. पॉलिटी, मॉडर्न हिस्ट्री, देन वी आर मूविंग टू द इकोनॉमिक सेक्शन, देन ज्योग्राफी, है ना, तो सो ऑन सो ऑन. बाय अप्रैल एंड, है ना, बिफोर 1 month ऑफ द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, है ना, ऑल द क्लासेस विल बी ओवर. ठीक है ना, तो रिवीजन भी चलेगी और लास्ट के 1 month में, है ना, आप अपनी कंप्लीट रिवीजन कर सकते हैं. ठीक है सर, हमारा प्लान ये है कि अप्रैल 21st तक सारा कुछ हो चुका है, इंक्लूडिंग द लाइव एमसीक्यू सॉल्विंग इज डन, द टेस्टिंग हैज बीन डन, द कंटेंट इज कंप्लीट. अभी भी प्रीलिम्स में देयर इज 1 month लेफ्ट. 1 महीना अभी भी पड़ा है प्रीलिम्स में और सारा कुछ हो चुका है. सो आफ्टर दिस वी हैव 1 month फॉर स्पेसिफिक डेडिकेटेड रिवीजन. सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू डू. ऑलराइट, क्वेरी देख रखे हमने आपके, सभी क्वेरी एड्रेस होंगे. ये हो चुकी है सर बात. LMS विल हैपन एट 12:30 PM स्टार्टिंग फ्रॉम 3rd December ऑन ट्यूजडे, थर्सडे एंड सैटरडे. टेस्ट सीरीज का टाइम विल बी 10 AM ऑन संडे. संडे को पहले आपको बताया था, पहले हाफ लेंथ टेस्ट होंगे, फिर फुल लेंथ टेस्ट होंगे. दिस विल बी डन ऑन संडे. ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं इन डिटेल, वी हैव डिस्कस्ड दिस शेड्यूल. अब ये डिस्कस करते हैं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है. सो क्वेरी है कि हाउ यू कैन सिंक योर मेंस एग्जामिनेशन प्रिपरेशन विद दिस प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम. सीसैट पे आप चैट में पूछ रहे हो, सीसैट इस शेड्यूल में इंक्लूडेड है. इस शेड्यूल में सीसैट इंक्लूडेड है, डोंट वरी अबाउट दैट. ठीक है, हम लेंगे आपके कमेंट्स. नाउ लिसन टू मी, द क्वेरी इज कि मेंस एग्जामिनेशन प्रिपरेशन इज गोइंग ऑन, अभी नवंबर ही चल रहा है. मोस्ट ऑफ यू आर ऑलरेडी पार्ट ऑफ सारथी आईएएस मेंस मेंटरशिप प्रोग्राम एंड देन हाउ यू कैन सिंक इट विद प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम, है ना. फिर आपका ये भी क्वेरी आ सकता है कि एक्चुअली मेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कब तक करनी है, है ना, ऑप्शनल एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कब तक करनी है, है ना. ऑल दीज डाउट वी आर गोइंग टू हैंडल विद वन लॉजिक हियर, है ना. सो नाउ सर, लॉजिक ये है कि मोर देन टू ऑब्जेक्टिव्स कैन नॉट बी परस्यूड एट वंस. कुछ भी कर लो लाइफ में,
दो से ज्यादा ऑब्जेक्टिव परस्यू नहीं होंगे, ठीक है? इसका एक थोड़ा, इफ यू वांट अ फनी एग्जांपल ऑफ दिस, यू कैन से गुड ग्रेड्स, गेमिंग एंड गुड रिलेशनशिप. ओनली टू ऑफ दीज ऑब्जेक्टिव्स कैन बी परस्यूड एट वंस, ऑल थ्री कैन नॉट बी परस्यूड एट वंस, ठीक है? बिकॉज दिस इज ट्रू फॉर ऑलमोस्ट एवरीथिंग, सेम थिंग इज ट्रू हियर. तो मैं अब यहां ऑब्जेक्टिव लिस्ट करता हूं. एक है मेंस प्रिपरेशन ऑफ जीएस, एक है प्रिलिम्स प्रिपरेशन, एक है मेंस प्रिपरेशन ऑफ ऑप्शनल, एक है स्टेट पीसीएस. हाँ, few people are appearing in state. एक है आपकी जॉब या आपका कॉलेज. इन पांच में से दो से ज्यादा चीजें एक बारी में नहीं हो सकती, रिगार्डलेस ऑफ हाउ ब्रिलियंट यू आर. ठीक है, इफ यू आर गॉड्स गिफ्ट टू ह्यूमैनिटी तो फिर आप पांचों कर लोगे, बट अदरवाइज यू कैन ओनली जनरली डू टू ऑफ दीज फाइव. तो अब आपको पिक करना है, आप इससे ज्यादा नहीं कर सकते हो एक बारी में, राइट? स्टेट पीसीएस, एनी अदर एग्जाम. सो वी नीड टू बी वेरी ऑनेस्ट विद आवर सेल्फ, है ना? कोई स्ट्रेटजी अगर बना रहे हैं, हमारा काम एज अ मेंटर यही है कि हम आपको रियलिटी एंड ऑब्जेक्टिव बनने पे फोकस करें, है ना? अगर आप ऐसे तीन चार ऑब्जेक्टिव एक साथ उठा लोगे तो किसी के भी साथ जस्टिस नहीं कर पाओगे. और सर फिर सिक्स ऑब्जेक्टिव ऑफ बैकलॉग भी ऐड हो जाएगा. हाँ ठीक है. सो नहीं, सी सेट इसी का पार्ट है, वो शेड्यूल में दिया गया है. नाउ लिसन टू दिस थिंग. अब इन मेजरली पांच ऑब्जेक्टिव में से यू नीड टू चूज टू ऑब्जेक्टिव फॉर योरसेल्फ फर्स्ट, विच इज ऑफ टॉप प्रायोरिटी फॉर यू, ठीक है ना? अभी हम तीनों का इनका कॉम्बिनेशन देखते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप को ये लगता है दैट यू आर वेरी स्केयर्ड ऑफ द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, लिसन टू दिस थिंग वेरी क्लियरली. अगर आपको ये लगता है कि यू आर वेरी मच स्केयर्ड ऑफ द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, देन यू नीड टू स्टार्ट योर प्रीलिम्स प्रिपरेशन फॉर नाउ, है ना? एंड फिर आप क्या ऑब्जेक्टिव चूज करोगे? वन इज दिस प्रीलिम्स एग्जामिनेशन एंड द अदर ऑब्जेक्टिव वी शुड चूज इज मेंस जीएस. ठीक है, कोई नहीं, चल जाएगा. ठीक है, सो दीज टू ऑब्जेक्टिव यू कैन चूज फॉर योरसेल्फ. तीसरा ऑब्जेक्टिव नहीं चूज कर सकते, हमें अपने ऑप्शनल को फिर होल्ड पे डालना पड़ेगा, है ना? इजंट इट? कुछ और कॉम्बिनेशन सोचते हैं. लेट्स से आपको लगता है कि नहीं सर, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन डर है मुझे, बट ऐसे आई एम नॉट स्केयर्ड ऑफ इट, है ना? मुझे लगता है कि मैं जनवरी से भी हैंडल कर सकता हूं, है ना? देयर विल बी पीपल, 5 months आर गुड इनफ फॉर द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, देयर इज नो डाउट टू इट. तो हमारा क्या सजेशन आपको रहेगा कि आप दो ऑब्जेक्टिव चूज करो फॉर नाउ, है ना? यू कैन फोकस ऑन योर मेंस ऑप्शनल एंड मेंस जीएस. देन प्रीलिम्स की प्रिपरेशन कब से स्टार्ट होगी? जनवरी से. द रीजन वी हैव गिवन यू दिस फ्लेक्सिबिलिटी कि यू कैन ज्वाइन दिस प्रोग्राम एंड यू विल गेट एक्सेस टू बोथ ऑफ दीज बैचेस, है ना? विच वी आर स्टार्टिंग, वन वी आर स्टार्टिंग नाउ फ्रॉम 25th ऑफ नवंबर, अदर वी विल स्टार्ट फ्रॉम जनवरी फर्स्ट वीक. एंड इन बोथ द बैचेस क्वालिटी फीचर्स एवरीथिंग विल रिमेन सेम, ऑल द क्लासेस विल बी लाइव देयर एज वेल. कोई रिकॉर्डिंग नहीं है, यहां भी लाइव क्लासेस है, वहां भी लाइव क्लासेस है, है ना? बट हमने दो शेड्यूल आपको दिए हैं. Because of this reason, we understand this thing. ये flexibility इसलिए दी गई है कि individual can have different priority at different stages. ठीक है? Now, अब हम ये मानते हैं, if you are thinking कि prelims preparation आप जनवरी से start करेंगे तो कोई problem ही नहीं है, है ना? फिर तो अभी आप mains GS पे focus कीजिए, optional पे focus कीजिए दिसंबर से, and then जनवरी से you can work on the prelims revision. But let's say, है ना, अभी हमारा जो ओरिएंटेशन है इट इज फॉर 25th ऑफ नवंबर बैच. अब हम बात करते हैं, आपने अपने ये दो ऑब्जेक्टिव चूज किए, वन इज मेंस जीएस, अदर इज प्रीलिम्स रिवीजन. अब इन दोनों को कैसे सिंक करना है, है ना? इफ यू आर द पार्ट ऑफ मेंस मेंटरशिप प्लस प्रोग्राम, कीपिंग दैट थिंग इन माइंड आई विल एक्सप्लेन यू, है ना? इन योर मेंस मेंटरशिप प्रोग्राम, है ना, विच सब्जेक्ट वी आर गोइंग टू कवर एट द एंड, मैं आपसे ही पूछता हूं. In your mains mentorship program, which subject we have planned to cover at the end? It is GS1, isn't it? अरे तुम खुद बताओ, ये सर को क्यों बताना पड़ रहा है? तो schedule तुम्हें पता होना चाहिए, है ना? History, geography and society, ये तीन section है GS1 में, है ना? ये आप last में cover करने वाले हो. And these are the subject which are common to the prelims as well. अगर हम यहाँ पे बात करें history और geography की, है ना? History, geography content for the mains.
एंड हिस्ट्री ज्योग्राफी कॉन्टेंट फॉर द प्रीलिम्स, कोई डिफरेंस ही नहीं है. देयर इज नो डिफरेंस अपार्ट फ्रॉम वन और टू टॉपिक ऑफ द ज्योग्राफी, फॉर एग्जाम्पल इंडस्ट्रियल लोकेशन, है ना, बट 95% ऑफ द कॉन्टेंट इज सेम. तो वॉट वी विल सजेस्ट यू कि जब GS1 आएगा आपका मेन्स एग्जामिनेशन प्रिपरेशन में, तो आप प्रीलिम्स एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के साथ उसे सिंक करो, है ना. इन योर मिड दिसंबर आपके प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम में क्या चल रहा है ना, चल रहा है मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है. इसी तरीके से हमने सिंक बनाया है. और MMP प्लस में क्या चल रहा है, मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है, समझ में आ रहा है. तो आप वहां पे कंटेंट एक ही जगह देखो, हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी सेक्शन ऑफ द प्रीलिम्स एंड द मेन्स इज वन एंड सेम. द ओनली डिफरेंस इज आंसर राइटिंग. उसके लिए वी हैव राइट स्मार्ट एंड लॉज. तो आप कंटेंट ये वाला देखो और राइट स्मार्ट लॉज में आ जाओ. दैट्स ऑल यू नीड टू डू. आपको डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट वहां भी नहीं करना. और ये पहले से ऐसे ही डिजाइंड है MMP प्लस में. फ्रॉम द डे वन वी हैव बीन सेइंग लास्ट में GS1 कराएंगे, क्योंकि जब आप यू विल ट्रांजिशन टू प्रीलिम्स इट इज इंपॉर्टेंट कि आप प्रीलिम्स का कंटेंट फिर देखो. दिस इज द लॉजिक वी हैव यूज्ड, ठीक है. तो आसानी से आप मैनेज कर सकते हैं. अगेन मेरा एक सजेशन और है यहाँ पे, है ना, यू कैन ट्राई दिस वे एंड यू कैन डिसाइड ऑन योर बेसिस. बट लेट्स से ऐसा होता है कि हमने कोशिश करी पॉलिटी फॉलो करने की इन दिस प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम, एंड इन 1 week और 2 week वी रियलाइज्ड कि यार अभी तो मेंस ही पढ़ लेते हैं. वी अंडरस्टैंड दिस थिंग वेरी वेल, है ना, कि दिस माइट हैपन विद यू. दैट इज द रीजन वी हैव प्रोवाइडेड कि भाई जनवरी से जो बैच है वो भी आपको एक्सेस मिल जाएगा. आप रोक देना, अभी दोबारा से जनवरी से अपनी प्रीलिम्स प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना, है ना. बट इन एनी केस फ्रॉम जनवरी ऑनवर्ड्स यू शुड बी हैविंग ओनली 2 goals, है ना. वन इज प्रीलिम्स रिवीजन एंड अदर इज जो थोड़ा बहुत मेंस का राइट स्मार्ट और लॉज होगा. दैट्स इट, है ना. जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, दीज 5 months यू शुड बी कंप्लीटली कमिटेड टू द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन प्रिपरेशन. वहां आपको कोई फ्रीडम नहीं है, है ना. फ्रीडम एक लिमिट तक दी जा रही है आपको इस 1.5 महीने के लिए, है ना. बट फ्रॉम जनवरी ऑनवर्ड्स यू हैव नो फ्लेक्सिबिलिटी, नो फ्रीडम, है ना. जनवरी से हमें प्रीलिम्स पे कंप्लीट फोकस करना है ना. समझ में आया. दैट इज व्हाई वी हैव बीन सेइंग अर्लियर आल्सो कि बहुत मेटिकुलसली प्लान किया गया है. आप चैट होल्ड करके आप समझ लो एवरीथिंग दैट यू कैन पॉसिबली थिंक ऑफ वी हैव थॉट बिफोर. अभी ये GS1 एंड में था, तभी ये जनवरी की बैच की एक्सेस भी आपको अभी से दी जा रही है. कि यार अभी मुझे लगा कि GS1 पढ़ लेते हैं, मेंस कर लेते हैं, मैं जनवरी से कर लूंगा प्रीलिम्स. यू स्टार्ट अगेन इन जनवरी एंड यहां भी सारी क्लासेस लाइव हैं. दैट इज व्हाई दिस हैज बीन प्लान्ड. बहुत टाइम लगा के किया गया. ऑलराइट, जस्ट नीड टू फॉलो इट. हिंदी कंटेंट वी विल लुक अप फ्रॉम जनवरी ऑनवर्ड्स. चलो आगे बढ़ते हैं. तो ये बात क्लियर हुई. अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डाउट, ये आपका डाउट आएगा, प्लीज रिमेंबर दिस थिंग, लिसन टू अस वेरी केयरफुली, बिकॉज आप बाद में टीम से पूछेंगे, है ना. देखिए हमने प्लान डिजाइन किया है, जो आपके स्टूडेंट काउंसलर हैं समटाइम्स हो सकता है कि वो इतना अच्छे से आपको ना बता पाए, आप उन पे इतना ट्रस्ट भी नहीं करते. तो जब हम उस बात को एड्रेस कर रहे हैं तो लिसन टू अस केयरफुली. जैसे एक डाउट आपको यहाँ पे आएगा ही आएगा, मैं आपसे पूछता हूँ, है ना, आप में से कोई 0 level पे तो नहीं है प्रीलिम्स एग्जाम में, प्लीज टेल मी दिस थिंग. कोई ऐसा है जिसने अभी तक पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा ही ना हो? अब क्या आपको ये डाउट नहीं आया कि सर आप यहाँ पे कुछ मटेरियल प्रोवाइड करने वाले हो? वी आर गोइंग टू प्रोवाइड सर्टेन मटेरियल इन दिस प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम, है ना. इजंट इट द डुप्लीकेशन? आई एम श्योर दिस डाउट मस्ट एग्जिस्ट इन योर माइंड कि सर व्हाट अबाउट द मटेरियल विच वी हैव ऑलरेडी स्टडीड. क्या ये डाउट है आपके माइंड में, है ना. आप इस डाउट का आंसर सुनते हैं, है ना, कि अगर हम ये बोल रहे हैं कि वी विल नॉट मेक योर एफर्ट डुप्लीकेटेड, आपका टाइम हम वेस्ट नहीं करेंगे, तो लिसन टू दिस थिंग केयरफुली कि हाउ यू कैन सिंक योर एग्जिस्टिंग मटेरियल विच यू हैव ऑलरेडी स्टडीड, मे बी एट द फाउंडेशन लेवल, है ना, विद दिस प्रीलिम्स रिवीजन प्रोग्राम मटेरियल सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट. एक एक सब्जेक्ट का सुन लो आप. चलो तो पॉलिटी से स्टार्ट करते हैं. पॉलिटी में सबको पता है एक ही किताब है लक्ष्मीकांत की, बट दिस बुक इज नॉट इनफ. इसके बियॉन्ड भी चीजें हैं. तो ऐसा तो नहीं है कि अगर आप खुद लक्ष्मीकांत पढ़ते तो आप लास्ट डे, देखो यार एक चीज होती है रिवर्स प्लानिंग. रिवर्स प्लानिंग में क्या होता है, मुझे अगर आज प्लान करना है प्रीलिम्स के लिए, आई शुड प्लान फॉर कि मुझे प्रीलिम्स से 1 हफ्ता पहले क्या चाहिए, राइट. मान लो 1 हफ्ते बाद प्रीलिम्स है तो आपको क्या चाहिए, कंसाइज नोट्स ऑफ पॉलिटी. पूरी लक्ष्मीकांत तो आप भी बैठ के नहीं पढ़ोगे, तो खुद भी पढ़ते तो आप कंसाइज नोट्स बनाते.
और इसमें कुछ चीजें ऐड भी करने की जरूरत थी, जैसे कि पोस्ट इंडिपेंडेंस कंसोलिडेशन ऑफ इंडिया, जैसे कि पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स लक्ष्मीकांत में मिसिंग है ना, जो यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछ रहा है आज के टाइम में। अगर ये चीजें हैं प्लस पीवाईक्यूज में जो चीजें आ रखी हैं, ये भी ऐड करने की जरूरत है। सो व्हाट वी हैव डन इज वी हैव पुट ऑल ऑफ दिस टुगेदर विद दिस एंड वी हैव मेड कंसाइज नोट्स फॉर यू। हम आपको पहले से ही ऑलरेडी प्री मेड कंसाइज नोट्स दे रहे हैं जिनमें ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, वेयर एवरीथिंग इज देयर। तो आपका जो एफर्ट था, आप खुद भी तो करते हैं काम, वो काम हमने आपको करके दे दिया। Now this doesn't mean कि आप लक्ष्मीकांत मत पढ़ो। अगर मैं prelims के प्रोग्राम में ये बोल दूंगा कि लक्ष्मीकांत नहीं पढ़नी है तो I will probably be lynched। तो आप लक्ष्मीकांत पढ़ लो। What are we promising you? Notes में ऐसा कुछ नहीं होगा। There will be nothing in the notes that will miss out on लक्ष्मीकांत। लक्ष्मीकांत का कोई भी relevant point यहाँ पर miss नहीं होगा। All relevant points of लक्ष्मीकांत will get covered in these notes and all the relevant points of these things also will get covered in these notes। तो हमने पॉइंटर नोट्स प्रिपेयर किए हैं, है ना, हमने आपका काम खत्म कर दिया जो आपको लक्ष्मीकांत पढ़ के नोट्स बनाने होते हैं। प्लस अलोंग विद दैट यू वांट टू ऐड फ्यू थिंग्स टू योर नोट्स, जो यूपीएससी बियॉन्ड लक्ष्मीकांत चीजें पूछ रहा है, दैट वर्क वी हैड डन फॉर यू। हम आपके मेटीरियल को रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, है ना, वो करना भी नहीं चाहिए। अदरवाइज इतने अगर एक डेढ़ साल से दो साल से आप मेहनत कर रहे हो तो उस मेहनत का क्या फायदा वरना। तो हमने आपका इस फेज का रिविजन का काम खत्म किया है। Understood, this is about the polity. ऐसे ही subject wise सुनते जाओ, है ना, कि अगर आपको लक्ष्मीकांत करनी है आप कर सकते हो, आप खुद देखोगे आपको जरूरत नहीं है। You can watch the lecture और pointer format में आपको notes मिलेंगे, वो काम आपका खत्म हो गया, है ना। फिर भी मैं कहूंगा एक बार read जरूर करना। देखो book पढ़ने से हमेशा conceptual understanding better बनती है, better समझ आता है, अच्छा लगता है, feel good factor है, तो करना जरूर, but you will not need it. That is our guarantee. अब मॉडर्निस्टी पे आते हैं। हाँ, अगर आप नहीं, वी नीड टू बी वेरी क्लियर अबाउट दिस, इफ यू डोंट स्टडी द लक्ष्मीकांत टोटली फाइन, हाँ छोड़ सकते हो, बिल्कुल छोड़ सकते हो। एज अ मेंटर आई एम रेकमेंडिंग के पढ़ लेना, रीड इट वंस, इट्स अ रेकमेंडेशन दैट रीड इट, ओनली रीड इट, सब कुछ कवर्ड होगा। रीड करने से हमेशा फील गुड फैक्टर आता है, बट इन केस यू लीव इट, इट्स ओके। अब मॉडर्निस्टी पे आते हैं, द बुक इज स्पेक्ट्रम। आप बताओ, आपसे ही पूछते हैं, पहले प्रॉब्लम आपसे मैं पूछता हूँ। Do you feel that you struggle in consolidation of the spectrum book? Do you feel that you are struggling in consolidation of your history material for the prelims examination I'm talking about? देखिए, तो problem centric program हमने design करा है कि problem हमें पता है क्या face कर रहे हो आप, उसके solution है। तो again in the modern history, है ना, we will cover all the material in the classes. Spectrum की सारी चीजें हम classes में cover करेंगे, but the notes which we are going to provide you, again there will be in pointer format. So jo bhi points hain, the pointers which are important for your prelims examination preparation, hai na, you struggle in the revision of the history. Main aapse baat karta hu revision in the month of April. Yaad karo pichle prelims examination mein, hai na, 2 months before the prelims examination you struggle to revise all these subject, ki kaise revise kare, wo problem hum solve kar rahe hain, material replace nahi kar rahe, understood? तो कवल सर विल प्रोवाइड यू पॉइंटर फॉर्मेट नोट्स, कि ये पॉइंटर है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए, ये आप रट लो, ठीक है, चलो डन। तो दिस विल आल्सो गेट कवर्ड स्पेक्ट्रम से। वैसे भी लास्ट ईयर से, मतलब पिछले 3-4 सालों से 2-3 सवाल ही आ रहे हैं, सो इट्स बेटर टू रीड दीज नोट्स। नथिंग दैट इज रेलेवेंट हियर विल बी मिस्ड हियर, दिस इज आवर गारंटी। और इन्हीं नोट्स से आपके लेक्चर्स भी हैं, तो आपको समझ भी बेटर आएगा। ऑलराइट, लेट्स कम टू द नेक्स्ट सब्जेक्ट सर, ज्योग्राफी। ज्योग्राफी की तो प्रॉब्लम ही सर अलग है। अब आप बताओ, अगेन आई एम आस्किंग यू, ज्योग्राफी के लिए क्या क्या मटेरियल पढ़ते हो आप? मटेरियल स्कैटर्ड है ना, वही प्रॉब्लम है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में। यू स्टडी ज्योग्राफी एनसीईआरटी, यू स्टडी जीसी लियोंग, आपने किसी कोचिंग का फाउंडेशन का मटेरियल भी पढ़ा होगा, इजंट इट? अरे एक एक सब्जेक्ट को कवर करते जा रहे हैं आप, लिखते जाओ, दिस क्या ऑल ऑफ दिस इज देयर, है ना। डू यू हैव वन नोट्स? भाई टॉपर्स बोलते हैं ना, that your all the material in the pointer format should be converged within one notes. Do you have it? Yes or no? भाई हमें ही लग रहा है वो problem है, क्या पता आपने अपनी problem खुद solve कर लियो, isn't it? है ना, तो again अगर आपके पास वो notes नहीं है, है ना, what you are going to do, हम आपको यहाँ पे consolidated notes provide करेंगे, again in the format of mind map,
एंड पॉइंटर्स. बट अगेन मैं एक चीज बोलूंगा यहाँ पे, मैं ऐड करना चाहूंगा फ्यू कमेंट्स आई वाज सीइंग. अगर आपके पास अपने नोट्स हैं, ऑनेस्टली हो सकता है ना किसी ने पहले से ढंग से मेहनत कर रखी है, देन स्टिक टू दैट. आप लेक्चर फॉलो करो, आप पल्लवी मैम के कॉन्सेप्ट सुनो, है ना, एंड उसके बाद आप अपने नोट्स रिवाइज कर लो. कोरियोलिस फोर्स बदलेगा नहीं, पल्लवी मैम पढ़ाए, सुदर्शन सर पढ़ाए या कोई और पढ़ाए. इट्स ऑल्सो पॉसिबल सर कि एक दो चीजें आपके अच्छे नोट्स बने हुए हैं, सम एक्स्ट्रा थिंग्स यू फाइंड आउट हियर, कुछ एक्स्ट्रा चीजें मिले उनको वहां ऐड कर लो अगर ऑलरेडी हैं. अगर नहीं है देन यू हैव दीस, देन यू फॉलो दीस. इफ यू हैव योरसेल्फ देन ऐड फ्रॉम हियर इन व्हाट इज अ प्री एग्जिस्टिंग नोट्स. इफ यू डोंट हैव देम देन फॉलो दीस. इट्स वेरी क्लियर, डन, राइट? ऑलराइट. अब इकॉनमी पे आते हैं सर. हाँ, इकॉनमी यू कैन डिस्कस. इकॉनमी पे आते हैं. इकॉनमी मैंने पढ़ाना है. देखो मुझे ना पढ़ाना बहुत पसंद है. आई एम श्योर दिस थिंग वुड हैव बिकम अपेरेंट बाय नाउ, राइट? तो मैंने क्या किया इकॉनमी के लिए. आई विल शो यू द नोट्स ऑफ इकॉनमी राइट नाउ. ठीक है, मैं आपको अभी दिखाऊंगा आपके इकॉनमी के नोट्स. यू इफ यू हैव रेड लेट्स से फ्रॉम सम अदर मटेरियल इन द मार्केट, आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आपके नोट्स बने हुए हैं, या तो आप उनमें ऐड कर लो. बट माई रिकमेंडेशन विल बी यू फॉलो माई नोट्स. ठीक है, मैं आपको अभी दिखाता हूं द सॉर्ट ऑफ नोट्स आई एम गोइंग टू गिव यू. दीज आर द इकोनॉमी नोट्स. ठीक है, इस टाइप के नोट्स हैंड रिटन में आपको देने वाला हूं. दिस इज वन ऑफ दिस एग्जैक्ट क्लास आई एम गोइंग टू, दिस इज गोइंग टू बी क्लास 3 ऑफ पीआरपी इन इकोनॉमी. ठीक है, एग्जैक्ट. और ये रहा कार्बन मार्केट्स वाला क्वेश्चन. बाय अंडरस्टैंडिंग दिस यू कैन अंडरस्टैंड कार्बन मार्केट्स एंड सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन. ठीक है, ये हैंड रिटन नोट्स मैंने बनाए हैं एंड पीडीएफ फॉर्मेट में आपके लिए अवेलेबल होंगे. यू कैन प्रिंट दीज आउट एंड रीड फ्रॉम देम. आपको लग सकता है पेजेस बहुत ज्यादा हैं, हो सकता है पेजेस थोड़े ज्यादा हो जाएं, बट देखो एक पेज में कितनी इंफॉर्मेशन है. हार्डली 2-3 थिंग्स टू बी रेड आर देयर ऑन दिस पेज. उसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है आई हाईलाइट. ठीक है, इकोनॉमी साइंस एंड टेक एंड एनवायरमेंट ऑल नोट्स आर गोइंग टू बी लाइक दिस. हैंड रिटन प्रिंटेबल on A4 sheets written by me. मेरी handwriting है, आप सब पहचानते हो मेरी handwriting. मेरी handwriting है, I will write everything. And this is how they are going to be made. Right? This is the graph of MSP. कोई नहीं पढ़ाता ऐसे. रटते हैं MSP को बस. तो these notes you can follow for the economics. है ना, इसके अलावा आपको कुछ और करने की requirement नहीं पड़ेगी, है ना? तो वो आपको समझ में आ रहा होगा कि we have condensed information for you. है ना, जितना भी इंफॉर्मेशन है उसको एक रिवीजन फ्रेंडली फ्रेमवर्क में हम आपके लिए पॉइंटर नोट्स बना के दे रहे हैं. वी आर नॉट गिविंग यू द कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स. है ना, वी आर गिविंग यू द नोट्स विच आर रिवीजन फ्रेंडली. आप उसे पॉइंटर बोल लो, कहीं पे हैंड रिटन है, कहीं पे माइंड मैप होंगे. है ना, एवरी सब्जेक्ट हैज डिफरेंट रिक्वायरमेंट, बट द नोट्स विच वी आर गोइंग टू प्रोवाइड यू आर नॉट गोइंग टू रिप्लेस योर ओरिजिनल कॉन्टेंट. इट इज कॉम्प्लीमेंटिंग इट इन द फॉर्म ऑफ सिनॉप्टिक नोट्स एंड माइंड मैप. है ना, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस थिंग. अगला सब्जेक्ट सर, दो सब्जेक्ट साथ में ले लेते हैं, साइंस एंड टेक एंड एनवायरनमेंट. पहले साइंस एंड टेक की बात करते हैं. स्टैंडर्ड बुक कौन सी है? इज देयर अ स्टैंडर्ड बुक? है क्या? डॉक्टर की हैंडराइटिंग समझ नहीं आती. गुड जोक. ठीक है, एट द रिस्क ऑफ साउंडिंग यू नो लिटिल बिट पॉम्पस, द स्टैंडर्ड बुक इन द मार्केट राइट नाउ आर द नोट्स दैट आर ऑन माई वेबसाइट. ठीक है, मेरे ही नोट्स स्टैंडर्ड बुक है और आप मेरे से ही पढ़ रहे हो, सो यू डोंट नीड टू डू एनीथिंग एल्स. आई कैन से दिस थिंग विद अ सर्टेन अमाउंट ऑफ कॉन्फिडेंस. और आप ही ने मुझे इन्फॉर्मेशन ला के दिया, स्टूडेंट ही हमें इन्फॉर्मेशन बताते हैं बाकी जगह क्या चल रहा है. राइट नाउ व्हाट ही हैज टॉट इन साइंस एंड टेक लास्ट ईयर, एवरी टीचर इन द सेक्टर, आई एम सेइंग कोई भी इंस्टीट्यूट हो, है ना, दे आर फॉलोइंग द साइंस एंड टेक नोट्स ऑफ डॉक्टर शिविन ओनली. है ना, तो अब वो स्टैंडर्डाइज्ड ही हो गए हैं. है ना, दिस हैज बिकम अ लक्ष्मीकांत फॉर साइंस एंड टेक एक्चुअली. ठीक है, तो वहां तो आपको कुछ और करने की रिक्वायरमेंट है ही नहीं. है ना, साइंस एंड टेक में द नोट्स अलॉन्ग विद द माइंड मैप विच वी आर गोइंग टू प्रोवाइड. है ना, बिल्कुल ऐसे ही हैंड रिटन नोट्स बनाऊंगा मैं और बिल्कुल बेसिक से ही स्टार्ट करेंगे साइंस एंड टेक. मुझे पता है साइंस में, आई एम अज्यूमिंग आपने आज तक साइंस नहीं पढ़ी, आई विल स्टार्ट लाइक दैट. ठीक है, सो बिल्कुल बेसिक फ्रॉम स्टैंडर्ड बुक, कोई है नहीं, वो वही है जो मैंने बनाया है, मैं ही पढ़ा रहा हूँ आपको, तो प्रॉब्लम गेट सॉल्व एनी वे. इसमें तो सोचने की जरूरत नहीं है, राइट? आई विल मेक द हैंड रिटन नोट्स, इट विल इंक्लूड एवरीथिंग. ठीक है, अब एनवायरमेंट पे आ जाते हैं. एनवायरमेंट में स्टैंडर्ड बुक्स हैं, एक PMFIS की बुक है,
एक शंकर आईएएस की बुक है. द प्रॉब्लम इज दे हैव नॉट बीन अपडेटेड. द फॉर्मेट ऑफ एनवायरनमेंट हैज चेंज्ड, राइट. लास्ट ईयर अक्सर अगर 2023 के एनवायरनमेंट के कोर्स की बात करें तो आउट ऑफ द 15 क्वेश्चंस दैट केम इन प्रीलिम्स 2023, 9 वर कवर्ड इन माय नोट्स इन द कोर्स दैट आई डिड. अब वो नोट्स भी मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, मोस्ट ऑफ द पीपल आर रीडिंग दैट, तो ये भी मैं ही बना के दूंगा. अगेन हैंड रिटन नोट्स फ्रॉम माय साइड, सेम जैसे इकोनॉमी के दिखाए हैं, सेम फॉर साइंस एंड टेक, सेम फॉर एनवायरमेंट. तो इसकी तो आप प्रॉब्लम ही छोड़ दो. यू कैन इग्नोर दीज थ्री सब्जेक्ट्स, यू कैन लीव देम टू मी, दिस आई विल सॉर्ट आउट फॉर यू, राइट. ठीक है. सो वन थिंग आई वुड लाइक टू आस्क हियर फ्रॉम द साइड ऑफ स्टूडेंट्स, जी सर, दोज हु हैड स्टडीड एनवायरमेंट एंड साइंस एंड टेक फ्रॉम यू लास्ट ईयर, ना वो नोट्स अगर उन्होंने करे हैं, तो व्हाट अबाउट देम, उन नोट्स को जो अभी हम नोट्स यहां प्रोवाइड कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट्स आर नॉट गोइंग टू चेंज. एंड अगर उन्होंने वो किए हुए हैं, तो इवन द वंस दैट आई एम गोइंग टू गिव इन हैंड रिटन फॉर्मेट, उन्हें 99% चीजें समझ आ जाएंगी, लेट्स से 80% चीजें उन्हें समझ आ जाएंगी. द एक्स्ट्रा 10-20% आर गोइंग टू बी द थिंग्स दैट हैव हैपेंड इन द लास्ट 2 इयर्स, राइट. अब जैसे सर, तब मैं COP25 पढ़ा रहा था, अब मैं COP29 पढ़ाऊंगा. सो दे नो COP25 या COP26, दे डोंट नो COP29, क्योंकि अभी चल रहा है, इट्स हैपनिंग राइट नाउ इन अज़रबैजान. All right. So I will incorporate them and you can follow these. And the structure will remain same. The structure is the same. The structure. तो मैं नहीं पढ़ाने सर, वो मैं वैसे ही सोचता हूँ. The same structure. तो जिन्होंने last year science and tech environment Dr. Shivin के साथ cover किया था, you can follow the new notes. और जो आपने पहले मेहनत की है, उसी structure को maintain रखेंगे, है ना. तो it will be easier for you to revise and जो new information है, वो भी उसमें add हो जाएगा, है ना. I hope you have answered that, है ना. Now coming to the AMAC, है ना, Kaval sir will be putting extra effort in the AMAC segment, है ना. कोई old NCRT पढ़ रहा है, कोई new NCRT पढ़ रहा है, कोई Lucent पढ़ रहा है, कोई एक one material है ही नहीं, even at this stage exist ही नहीं करता, है ना. तो again यहाँ भी कोई duplication का problem नहीं है, understood, है ना. तो you can just focus on the material, the pointer notes which Kaval sir is going to provide you for the AMAC section, है ना. तो यहां तो मुझे, हमें भी यही उम्मीद थी कि you will be easily convinced. Now comes the IR. अरे पढ़ रहे हो IR? आप में से कोई है जो IR mains में भी पढ़ रहा है मेरे साथ? Is there anybody who are attending IR classes in mains examination with me, which are going on live at this stage? I'm sure you must be enjoying the concept of IR which we are learning, है ना. तो लेकिन there is one difference when we talk about the IR for the mains and IR for the prelims examination. There is one difference. We have avoided many facts, है ना, when we are studying IR for the mains, है ना. लेकिन in prelims examination, है ना, IR के काफी ज्यादा fact पूछे जाते हैं, especially from the current ongoings, geopolitical events होंगे, है ना, उसके रिलेटेड मैपिंग होगी, फिर कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, है ना, यूनाइटेड नेशन की वेबसाइट पे जाके आप चीजें देखेंगे, वहां से यूपीएससी क्वेश्चन पिकअप कर रहे हैं. एंड आई एम श्योर, है ना, आपके पास आईआर का अपना कोई मटेरियल नहीं है, है ना. अगर आपके पास आईआर का अपना कोई मटेरियल नहीं है, तो हेयर इन दिस पर्टिकुलर कोर्स, है ना, आई विल बी टीचिंग यू आईआर, जिसमें कि आपको सारी चीजें, सारे टॉपिक्स का स्टैटिक विच इज रिलेवेंट फॉर द प्रीलिम्स एंड द करंट पार्ट आई विल बी कवरिंग. You can completely rely upon the IR notes which I am going to provide you. Sir, यहाँ पर एक बात मैं बोलना चाहूँगा. Sir, मैंने diploma किया हुआ international relations में. I met a lot of people. I like talking about IR. I have not met anybody who has such conceptual clarity of IR as Varun sir does. Thank you. मैं honestly बता सकता हूँ, मैंने नहीं देखी है किसी की इतनी conceptual clarity IR में जितनी Varun sir की है. Concept से facts पे जाएंगे, facts नहीं रटे जाएंगे हमसे अकेले. Right. Concept से facts पे जाएंगे तो facts रटे जाएंगे. Right. All so, right. This is also sorted. Current affairs रह गया. Done. Only current affairs is remaining. So, that we have already discussed. Already discussed. Mudit sir के notes हैं. हाँ, तो आप Mudit sir के notes यहाँ पे follow करें. That will be one point source for you for your current affairs revision. ठीक है? Done. Done. चलिए, तो अब इसके बाद क्या question बचता है? Language. Again, there has been some confusion about the language which we are going to utilize in this course. Please, we have to remain committed to what we are delivering in our programs. The language will be English. I'll be pretty honest with you. Agar aapko Hindi bilkul samajh nahi aati, if you do not understand Hindi at all, please listen to this thing. Hai na? Dekhe, it is very important ki hum aapko jo bhi bol rahe hain, uspe deliver kare. Right. If you are unable to understand a single word of Hindi, hai na, then this program
is not for you. We have to be very honest with you. 100%. Hana, you can send us the mail at ask@sarthi.com. Hana, you will get the support of refund. No problem. Hana, but hana, the language within this program will be English. हिंदी एंड इंग्लिश मिक्स, जैसे कि हमारा अभी बाकी प्रोग्राम में रहा है, जैसे हम अभी बात कर रहे हैं, जैसे हम अभी बात कर रहे हैं, राइट नाउ आई थिंक जैसे अभी बात कर रहे हैं, दैट इज अ ब्रिलियंट इंडिकेशन ऑफ हाउ वी आर गोइंग टू टीच हियर, राइट। ठीक है, तो अगेन कुछ कंफ्यूजन हो सकता है, दैट वी कैन वेरी वेल अंडरस्टैंड। मैडम, अगर आपको, इफ यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग एनी सिंगल वर्ड ऑफ हिंदी, देन यू विल स्ट्रगल इन दिस प्रोग्राम। व्हाट यू कैन डू, इफ यू हैव ऑलरेडी जॉइंड, सेंड अस अ मेल एट ask@sarthi.com, यू विल गेट द सपोर्ट। क्लास नोट्स जैसे हमने MMP+ प्रोग्राम में किया है, हिंदी ट्रांसलेशन भी दे दें, वी आर स्टिल वर्किंग ऑन इट, है ना, वी विल प्रोवाइड यू, है ना, बट थोड़ा सा लेट होगा वो, है ना, इट इज नॉट प्रोवाइडेड ऑन इमीडिएट बेसिस। अभी हम आपको इंग्लिश के नोट्स प्रोवाइड करेंगे विद फ्रॉम द जनवरी ऑनवर्ड्स, है ना, वी कैन सपोर्ट यू इन दिस। एक ये लाइक हमारी तरफ से कोई कोर्स का फीचर नहीं है ये, है ना, इट जस्ट एन एडिशनल थिंग विच वी आर कमिटिंग यू टू सपोर्ट यू, जो हम प्रोवाइड कर सकते हैं, ट्राई करेंगे, वी विल ट्राई आवर बेस्ट, आई थिंक सर आफ्टर जनवरी वी कैन डू दिस, यस वी कैन डू दैट। चलिए, डन। नाउ ये बात भी सर हम कर चुके हैं, हाँ, ऑलरेडी दैट देयर आर टू बैचेस, one starts in November, one starts in January. If you are in this batch, you are in this batch now, you are in batch in November, aapko lagta hai ki nahi yaar main mains pad leta hu, main January se prelims dekh lunga, after 2 weeks you realize this, at no extra cost we are offering you the access of both batches. You can just shift from this batch to this batch, aapko apne hi portal pe January batch ka bhi access dikhega, you can just go to the January batch, and in both batches all the classes are live. So that also you don't need to worry about. You can switch. Ye baat bhi hum abhi kar chuke hain. We have discussed this in detail. Why this has been planned. Keeping in mind the troubles that we have when we prepare for prelims. And please remember this thing. Aapko hume koi mail send nahi karna hai. It is not a shifting. Humne shift word use kar liya. But it is not a shifting. You have access to both the schedules. Once the new schedule, new classes will start from January. You will get automatic access to it. आपको दिखेगा, आपके पोर्टल पे ही दिखेगा, पीआरपी नवंबर बैच, पीआरपी जनवरी बैच, यू विल सी इट। ठीक है, डन, ये बात समझ में आई। ऑल राइट, क्लासेस विल बी ऑफ 2.5 आवर टू 3 आवर, रफली 2.5 से 3 घंटे का आपका क्लास होने वाला है। ठीक है, नाउ हाँ, एक और क्वेरी है जो कि हमने इस बार अपने आप से कमिट किया है एट एन ऑर्गेनाइजेशनल लेवल, PDF क्लास से पहले, है ना, 1 week कॉन्टेंट वी आर गोइंग टू प्रोवाइड यू बिफोर द क्लास। ठीक है, सो दैट अगर आपको प्रिंट आउट लेने हैं, उसमें कुछ अपनी तरफ से ऐड करना है, तो आप कर सकते हैं। ठीक है, डन। 1 week कंटेंट इन एडवांस्ड, ताकि प्रिंट आउट की रोज की प्रॉब्लम ना आए, दिस आल्सो इज सॉर्टेड। गाइस, सी सेट इज प्रोवाइडेड इन द शेड्यूल, सी सेट शेड्यूल में है, सी सेट इज इंक्लूडेड शेड्यूल में है यार, वही लेक्चर्स का जो शेड्यूल है उसमें सी सेट इज इंक्लूडेड, मुदित गुप्ता सर इज गोइंग टू टेक सी सेट, इट्स इंक्लूडेड इन द शेड्यूल ओनली, जैसे बाकी सब्जेक्ट हैं, जब हम ही आपको कह रहे हैं डोंट इग्नोर एनी सब्जेक्ट, और फिर हम ही आपको कहेंगे सी सेट इंक्लूडेड नहीं है, तो फिर हम कहेंगे ना हिपोक्रेसी की सीमा नहीं है, तो इट इज ऑलरेडी इंक्लूडेड, ऐसा नहीं है कि इंक्लूडेड नहीं है। नाउ डू यू फील दैट द लेवल ऑफ मेंस प्रिपरेशन जो सारथी है, इसने रिवॉल्यूशनलाइज, थोड़ा बड़ा वर्ड हो जाता है, आई वुड से कि स्ट्रीमलाइन किया है ना इस पूरे यूपीएससी इकोसिस्टम में, नोबडी वाज टीचिंग मेंस with this much effort and this much like consolidation where each and every aspect was covered, hai na, jo aapne MMP plus mein experience kiya, do you feel ki haan ye prelims revision ka bhi problem tha, hai na, jo ki koi bhi is tarike ka koi support nahi provide kar raha tha, the same kind of preparation for the prelims revision we want to streamline for you from this year, hai na, hamara ye khud ka goal hai aur uske liye hi humne ye program aapke liye start kiya hai sir, because I think market mein there is no other alternative here, also there is no other place where everything is so streamlined with such credibility, and that is what we are trying to achieve here, right? Koi aapke samne aisa nahi aa raha jisne khud exam cleared na kiya ho, there is nobody here who has not, sir has cleared prelims exam 4 times, 140 number aaye hain sir ke prelims mein, okay, and I have studied prelims from sir, okay, so we have tried to come up with the best possible solution that is possible from our side, and this is what we are going to deliver to you, everything that we have committed we will deliver, every single thing, all right,
अदरवाइज एक दो चीजें बस मैं और बताना चाहूंगा कि ऑफलाइन की बात हम करना चाहेंगे पहले, राइट? जैसा कि एमएमपी प्लस प्रोग्राम में था, लाइक इट वाज इन मेंस मेंटरशिप प्लस प्रोग्राम, हियर आल्सो यू हैव एक्सेस टू सारथी आईएएस ऑफलाइन सेंटर इन ओल्ड राजेंद्र नगर, है ना? इफ यू वांट टू राइट द टेस्ट तो आप जाके ऑफलाइन सेंटर पे टेस्ट लिख सकते हैं, देयर इज नो ट्रबल, नोबडी इज गोइंग टू स्टॉप यू, यू विल गेट द सपोर्ट देयर. इफ यू वांट टू इंटरेक्ट विद द मेंटर, है ना, इन द ऑफलाइन सेटअप, है ना, यू कैन गो टू द ओल्ड राजेंद्र नगर सेंटर ऑफ द सारथी आईएएस, आपको गूगल पे एड्रेस मिल जाएगा, आप कभी भी जाके एट एनी टाइम जो वर्किंग आवर्स है ना, यू कैन इंटरेक्ट विद साथी आईएएस मेंटर विद नो एक्स्ट्रा कॉस्ट. यार कॉस्ट एक्स्ट्रा नहीं है, इट्स द सेम थिंग, है ना, वी आर जस्ट प्रोवाइडिंग, देखिए व्हाटएवर वी कैन डू फॉर यू, है ना, वी विल ट्राई कि आपको उन सारी चीजों की फैसिलिटी हम दे, जो भी आपको चीजें चाहिए, तो आप यहाँ पे ऑफलाइन में जाके टेस्ट दे सकते हैं, हमारा सेंटर है, टेस्ट सेंटर है, आप जाके लिख सकते हैं, एंड मेंटर्स आर ऑल्सो देयर, यू कैन इंटरेक्ट विद द मेंटर एज वेल.